It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GET contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GET till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GET deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GET challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience. Hello, friend. Welcome to our academy. Let's crack GET and ESE. I am Gaurvendra Singh, friend, and today I'm going to discuss. I think it's a third lecture of PI series, Production and Industrial series. So, today we will study inventory management, industrial engineering wale parts, and third part will be casting. So, casting we will finish today. So, let's start the discussion. Subscribe an academy to GET unlimited live and recorded courses from India's best educator. This is about me. 6 year teaching experience for GET ESE PSE. M.Tech IIT Delhi se hai. B.Tech Mechanical Engineering 2010. ESE written qualified friend. Qualified GET 11 2013. And download an academy learning app for more information about the upcoming courses, about the top educator, about the plus courses, and about the specific plus topic. These sabhi jankari aapko is app ke through mil jayegi. So download kariye an academy learning app from Google Play Store and subscribe an academy subscribe karne ke kya fayde hain dekhte hain yahan pe daily live class hoti hai friend, real time interaction hota hai aapka educator ke sath, to aap apna koi bhi doubt yahan pe discuss kar sakte hain, koi bhi topic discuss kar sakte hain, and answers the polls all while the class is going on. Live test and quizzes yahan pe regularly hota hai jisme aap participate kar sakte hain aur apna performance check kar sakte hain ki aapki taiyari sahi direction mein chal rahi hai ya nahi. Clear hai? Now, structured courses, friend, या जो भी syllabus है, किसी भी exam से related, वो पूरा पढ़ाया जाता है, class as per the schedule लगाई जाती है, जिससे कि आप अपने आप को क्या बेहतर plan कर सकते हैं for the classes. Unlimited access, अगर आप एक बार Unacademy subscribe करते हो, तो particular category में किसी भी faculty को सुन सकते हो, video देख सकते हो और download कर सकते हो. Now, यहाँ दो तरीके के subscription plan है, पहला है iconic and second one is plus. Iconic and plus, there is two kind of subscription plan.
तो अगर आप आइकॉनिक के लिए सब्सक्राइब करते हो तो क्या उसके बेनिफिट हैं? पर्सनल कोच असाइन होता है, गेट वन ऑन वन गाइडेंस फ्रॉम टॉप एग्जाम एक्सपर्ट एज योर पर्सनल कोच, अलाइन योर प्रिपरेशन स्ट्रेटजी एंड लर्निंग रिसोर्सेज, मेंस क्वेश्चन एंड आंसर प्रैक्टिस सेशन सो दैट यू कैन स्ट्रेंथन योर मेंस आंसर राइटिंग थ्रू रेगुलर प्रैक्टिस विद इवैल्यूएशन एंड पर्सनलाइज्ड फीडबैक, स्टडी ट्रैकर पार्टिसिपेट इन इट, स्टडी ट्रैकर प्लान एंड स्टडी बूस्टर वर्कशॉप इवैल्यूएट योर प्रोग्रेस इन वाई वीकली रिव्यूज विद पर्सनल कोच, ऑल बेनिफिट ऑफ प्लस ऑल्सो इंक्लूडेड इन दिस प्लान। तो प्लस के तो बेनिफिट आपको मिलेंगे ही, साथ में आपको एडिशनल जो मिलेगा वो है मेन क्वेश्चन आंसर रीडिंग प्रैक्टिस, पर्सनल कोच एंड स्टडी ट्रैकर। नाउ फ्रेंड, तो प्लस के जो एडवांटेज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू इन द प्रीवियस स्लाइड, तो आप देख सकते हो डेली लाइव क्लासेस, लाइव टेस्ट एंड क्विजेस, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज एंड अनलिमिटेड एक्सेस। सब्सक्राइब अन अकेडमी टू लर्न विथ टॉप एजुकेटर, हियर इज द टॉप एजुकेटर इन द कैटेगरीज and see here, and this is the courses that is going on the Unacademy platform. So batches and year long courses is going on, mechanical engineering se related hai, electrical engineering, CS, IT, EC. So this is the courses that is going on the Unacademy platform. And plus aur iconic ka yahan pe comparison kiya gaya hai, to already I've told you India's best educator ye same hai, interactive live class yahan pe bhi hai, structure courses PDF yahan pe bhi hai, live test and quizzes. Bas additional kya hai yahan pe, personal coach, personalized test analysis, study plan, preparatory statement. This is additional benefit of iconic. Right, अगर आप प्लस के लिए सब्सक्राइब करते हो तो 12 मंथ का जो चार्ज है वो है 30,250, 18 मंथ का जो चार्ज है वो 38,500 और 24 मंथ का जो चार्ज है दैट इज 44,000। आप मेरा रेफरल कोड फुट करते हो GSUS, इंस्टेंट आपको 10% ऑफ मिलता है, और ऑफ मिलने का जो फी है 12 मंथ की हो जाती है 27,225, 18 मंथ की हो जाएगी 34,650 और 24 मंथ के लिए 39,600। आइकॉनिक के लिए आप सब्सक्राइब करते हो तो 12 मंथ का चार्ज है फ्रेंड 50,250 एंड 24 मंथ का जो चार्ज है वो है आपका 74,000। आप मेरा रेफरल कोड पुट करते हो GSUS, इंस्टेंट 10% आपको ऑफ मिलता है, और ऑफ मिलने का जो फीस है 12 मंथ की हो जाती है 45,225 एंड 24 मंथ के लिए हो जाएगा 66,600। एंड दिस इज अनअकैडमी कॉम्पैक्ट, आई हैव ऑलरेडी शोन इन द वीडियो। तो 26th of January को ये होने वाला है 6 PM, सो रजिस्टर नाउ फॉर फ्री। तो यहाँ पे जो देखिए इंडियाज लार्जेस्ट फोर्टनाइटली कंपटीशन फॉर गेट, असेस योर गेट प्रिपरेशन 65 मिनट, चैलेंजिंग एंड ओरिजिनल गेट क्वेश्चन क्रिएटेड बाई द बेस्ट एजुकेटर्स, टेक इट लाइव टू कम्पीट विद द बेस्ट, सुपर फास्ट एंड फन विद ऑल इंडिया लाइव लीडरशिप, आइडेंटिफाई एंड इम्प्रूव योर वीक एरियाज थ्रू डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन एंड द ब्रांचेज, किस ब्रांच के लिए कौन सी ब्रांच एलिजिबल है यहाँ पर लिखा हुआ है। तो दिस इज द टॉपिक फ्रेंड, टुडे टॉपिक इज, मैं देखो टॉपिक इसलिए पहले बताता हूँ कि आपको कन्फ्यूजन कास्टिंग डिफेक्ट एंड अदर कास्टिंग टेक्निक्स। सो कास्टिंग का आज तीसरा ये लेक्चर है, तो कास्टिंग आज खत्म हो जाएगा। सो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो टॉपिक होने वाला है इन्वेंट्री मैनेजमेंट, तो इन्वेंट्री मैनेजमेंट हम दो पार्ट्स में करेंगे, तो आधे क्वेश्चन आज करेंगे और आधे क्वेश्चन हम कल करेंगे, क्लियर है। सो इन्वेंट्री पार्ट टू, इट इज इन 18th, 17th इज ऑफ, क्लियर। तो रिविजन टू प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल, दिस इज द लेक्चर नंबर 3 आई थिंक, सो दिस इज लेक्चर नंबर 3, तो लेक्चर नंबर 3 है ये। तो सबसे पहले थोड़ा सा रिविजन इन्वेंट्री मैनेजमेंट में, तो इन्वेंट्री मैनेजमेंट की अगर मैं बात करूँ, व्हाट इज इन्वेंट्री मैनेजमेंट, सो इन्वेंट्री कैन बी टर्म्ड एज स्टॉक, STO, स्टॉक ऑन हैंड एट ए गिवन पॉइंट ऑफ टाइम विच मे बी हैंड फॉर पर्पज ऑफ लेटर यूज और सेल। तो इन्वेंट्री इज अ यूजेबल आइटम बट present point of time it is idle and it is you and it will be used in future, and such a kind of material is called inventory, clear hai? So inventory has a value, it has economic value, it include raw material, work in process inventory, semi finished inventory and final products. So comes to the next, that is inventory cost. What is inventory cost, what do you mean by inventory cost? So inventory cost friend कंसेप्ट ऑफ थ्री, लगभग चार आपके इन्वेंट्री कॉस्ट होते हैं, परचेस कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट और सेटअप कॉस्ट, होल्डिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट एंड शॉर्टेज कॉस्ट और स्टॉक आउट कॉस्ट। तो परचेस कॉस्ट मीन्स आप समझिए टोटल कॉस्ट जो आपकी आती है इन्वेंट्री में, इट इज अ समेशन ऑफ ऑल कॉस्ट, दैट इज परचेजिंग कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट, होल्डिंग कॉस्ट प्लस शॉर्टेज और स्टॉक आउट कॉस्ट। अगर ये गिवन है तो लोगे, अदरवाइज छोड़ दोगे आप।
अब हम कंसीडर करते हैं बस ये तीन. सो परचेजिंग कॉस्ट मीन्स डिमांड एनुअली कितनी है आपकी कोई भी आइटम की और कॉस्ट पर यूनिट कितना है, दैट इज सी. सी हेयर इज द कॉस्ट पर यूनिट, समझना आप बात को. सी इज द कॉस्ट पर यूनिट, सी इज द कॉस्ट पर यूनिट एंड डी इज द एनुअल डिमांड. सपोज आप कोई भी आइटम है, सपोज फॉर एग्जाम्पल आप 1000 पेन जो आप लिखते हो वो प्रोड्यूस करना चाहते हो. तो डिमांड ऑफ पेन इज दिस, क्लियर. कॉस्ट पर यूनिट इज दिस, रॉ मटेरियल कॉस्ट यहाँ पे आ जाएगा, या कॉस्ट पर यूनिट. नाउ ऑर्डरिंग कॉस्ट और सेटअप कॉस्ट इज सेकेंड थिंग. सो वट डू मीन बाई द ऑर्डरिंग कॉस्ट और सेटअप कॉस्ट? फ्रेंड उसको मंगवाने में, ऑर्डर करने में, जैसे रॉ मटेरियल इन्वेंट्री क्या है, इन्वेंट्री जो स्टॉक ऑन हैंड, तो उसको मंगवाने में आपने क्या किया, ऑर्डर किया, ठीक है. आपके टेलीफोन के बिल हुए, आपके ट्रांसपोर्टेशन चार्ज हुआ, तो इट दीज चार्जेज इज कम अंडर द ऑर्डरिंग और सेटअप कॉस्ट. होल्डिंग कॉस्ट, अब आपने इन्वेंट्री मंगा ली है तो होल्ड करोगे आप, तो वो स्टोरेज स्पेस जो मैन पावर इन्वॉल्व है फॉर होल्डिंग दैट इन्वेंट्री इज कॉल्ड होल्डिंग और कैरिंग कॉस्ट. तो यहाँ पे दिए ये सभी कॉस्ट गिवन है. तो कॉस्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, देखिए परचेजिंग कॉस्ट, कॉस्ट ऑफ प्रोड्यूसिंग इन्वेंट्री आइटम एंड डिपेंड्स अपॉन द क्वांटिटी ऑफ द बल्क परचेज. तो इस पर डिपेंड करता है. तो परचेजिंग कॉस्ट नंबर ऑफ यूनिट इंटू कॉस्ट पर यूनिट, दैट इज नंबर ऑफ यूनिट सपोज इज डी एंड कॉस्ट पर यूनिट इज सी, ठीक है. ऑर्डरिंग कॉस्ट और सेटअप कॉस्ट, व्हेन द इन्वेंट्री इज परचेज फ्रॉम आउटसाइड द कॉस्ट ऑफ ब्रिंगिंग इन्वेंट्री विद इन द प्रोडक्शन सिस्टम इज टर्म्ड एज ऑर्डरिंग कॉस्ट. ऑर्डरिंग कॉस्ट इंक्लूड प्रोसेसिंग कॉस्ट, टेंडर कॉस्ट, कम्युनिकेशन, इंस्पेक्शन, ट्रांसपोर्टेशन. इट इंक्लूड मेंटेनेंस कॉस्ट, शेड्यूल चार्ट प्रिपरेशन कॉस्ट एसोसिएट विद ब्रिंगिंग रॉ मटेरियल, अरेंजमेंट ऑफ वर्कर, टूल इक्विपमेंट इटीसी. ऑर्डरिंग कॉस्ट विल बी नंबर ऑफ ऑर्डर. फ्रेंड देखिए आपने कितने बार में कोई भी आइटम मंगाया, जैसे आप समझिए 1000 कोई भी इन्वेंट्री आपको मंगाना है, 1000 आइटम्स, तो यहाँ पे आप हो सकता है एक बार में मंगा लो, आप हो सकता है इसको आपने 10 ऑर्डर में मंगाया हो 100 करके, ठीक है. तो कुछ भी हो सकता है. तो यहाँ पे नंबर ऑफ ऑर्डर कितने बार में आपने मंगाया और एक बार मंगवाने में, टू ब्रिंग, एक बार आने में कितना इस पे कॉस्ट आ रहा है, दैट इज कॉस्ट पर ऑर्डर, ठीक है. होल्डिंग कॉस्ट, कॉस्ट एसोसिएट विथ स्टोरिंग, कीपिंग, मेंटेनिंग इन्वेंट्री, दिस इज अ रिविजन सेसेप्रेंट, ठीक है. तो रिविजन की तरह इसको लीजिए, इसमें पूरा नहीं बताऊंगा, जस्ट रिवाइज करा रहा हूँ आपको. स्टोरेज हैंडलिंग, डैमेज एंड डिप्रिशिएशन. और अगर आपको ये डिटेल में सुनना है तो आप यूट्यूब पे जाइए, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग बाय गोविंद सिंह डालिया, वहाँ पे आपको दो कोर्स मिलेंगे. दोनों कोर्स मेरे ही हैं, तो एक गेट के हिसाब से, एक गेट प्लस ESC के हिसाब से है, ठीक है. तो होल्डिंग कॉस्ट क्या होता है, एवरेज इन्वेंट्री कितनी है, दैट इज क्यू बाई टू. सपोज क्यू इज द मैक्सिमम इन्वेंट्री, तो क्यू बाई टू विल बी द एवरेज इन्वेंट्री. होल्डिंग कितना चार्ज आया होल्ड करने में, पर यूनिट टाइम, ये चीज़ याद रखना, पर यूनिट टाइम. तो यहाँ पे टाइम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर. मान लो कोई भी चीज़ आप स्टोर करते हो 1 ईयर के लिए तो उसका चार्ज अलग होगा, और कोई भी चीज़ आप आइटम स्टोर करते हो 2 ईयर के लिए तो उसके लिए स्टोरेज चार्ज अलग होगा. तो इसलिए टाइम फैक्टर यहाँ पे आता है. फ्रेंड कोई भी यूनिट आप कितने समय के लिए स्टोरेज कर रहे हैं, सो दिस इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस होल्डिंग कॉस्ट, क्लियर है. तो होल्डिंग कॉस्ट में टाइम फैक्टर भी आपका आएगा, ये चीज़ ध्यान रखिए आप, ठीक है. स्टोरेज कॉस्ट, शॉर्टेज कॉस्ट सिंपली मींस एब्सेंस ऑफ इन्वेंट्री एंड द कॉस्ट एसोसिएट विद नॉट सर्विंग द कस्टमर इज टर्म्ड एज शॉर्टेज. मतलब समझिए आप के आपकी डिमांड, आपके पास 100 था, डिमांड आया 110 यूनिट्स, तो 10 यूनिट में जो आपका प्रॉफिट है उससे एसोसिएटेड वो आपका लॉस हुआ, सो दिस इज कॉल्ड शॉर्टेज कॉस्ट, क्लियर है. सो नॉट सर्विंग द शॉर्टेज, उसके कारण जो आपका कॉस्ट एक्स्ट्रा आया, दैट इज वॉट शॉर्टेज कॉस्ट. तो मैं यहाँ पे जस्ट रिवाइज करा रहा हूँ, तो आपको ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं, बस मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो बताता चल रहा हूँ. फिक्स ऑर्डर कॉस्ट, तो मेक क्वांटिटी फिक्स रहती है, ठीक है, और टाइम वेरी होता है. मे बी आप 100 क्वांटिटी आप हर बार मंगा रहे हो, हर बार 100 क्वांटिटी किसी भी चीज़ की आप मंगा रहे हो, सपोज एक्स यूनिट है, तो आप इसमें मान लो पहला 100 आपने मंगाया 1 मंथ में, दूसरा मंगाया आपने 15 डेज में, तो यहाँ पे टाइम ऑफ पीरियड चेंज हो रहा है, बट क्वांटिटी इज फिक्स एंड दिस टाइम ऑफ सिस्टम इज कॉल्ड फिक्स्ड टाइम, फिक्स्ड ऑर्डर सिस्टम. हेयर इन दिस सिस्टम इन्वेंट्री डिक्रीजेस टू रीऑर्डर लेवल ऑफ फ्रेश ऑर्डर फॉर अ फिक्स्ड क्वांटिटी इज प्लेस्ड एट दैट पॉइंट. ये चीज याद रखना, फिक्स्ड क्वांटिटी इज प्लेस्ड एट दैट पॉइंट पर, फिक्स्ड क्वांटिटी इज प्लेस्ड. नाउ फिक्स्ड पीरियड में हमेशा आपका पीरियड फिक्स रहेगा, क्वांटिटी में डिफर, क्वांटिटी में डिफर. तो हेयर fresh order for variable quantity is placed at that point. In this system, size of the order is variable, but the time of order is fixed. So fixed period में time fix रहता है, period fix रहता है.
ठीक है। तो ये आपका हो गया फिक्स्ड पीरियड सिस्टम, फिक्स्ड ऑर्डर एंड फिक्स्ड पीरियड। नाउ देयर इज टू काइंड ऑफ मॉडल, दैट इज डिटर्मिनिस्टिक मॉडल एंड प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल। इन डिटर्मिनिस्टिक मॉडल, लीड टाइम एंड डिमांड रेट, इज नोन विथ सर्टिनिटी। सो डिटर्मिनिस्टिक मॉडल का मतलब है यहाँ पे हम लीड टाइम और जो डिमांड रेट है वो हमको अच्छे से पता, इज नोन विथ सर्टिनिटी। क्लियर, इज नोन विथ सर्टिनिटी। सो दिस इज द डिटर्मिनिस्टिक मॉडल। तो डिटर्मिनिस्टिक मॉडल में आप जो चीजें पढ़ते हो, दैट इज जो भी आप मॉडल पढ़ोगे इसके अंदर, उसमें आपका लीड टाइम और डिमांड रेट क्या रहेगा, हमेशा फिक्स रहेगा। और इसके अंदर आप चार मॉडल पढ़ते हो फर्दर, चार मॉडल होते हैं इसके। प्रोबेबिलिस्टिक जो मॉडल होता है इसके अंदर फर्दर आपके दो मॉडल होते हैं जो आप पढ़ते हो। तो यहाँ पे आप एक तो होता है EOQ मॉडल, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ से गेट में काफी क्वेश्चन आते हैं। सो गेट के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट मॉडल है वो है EOQ मॉडल, दैट इज इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी मॉडल। ठीक है ना, क्लियर। सो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी क्या होती है देखते हैं यहाँ पर। तो फ्रेंड जो भी मॉडल आप पढ़ोगे, आपका मेन पर्पज यहाँ पर रहेगा टोटल कॉस्ट शुड बी मिनिमाइज। तो टोटल कॉस्ट को आपको क्या करना है, मिनिमाइज करना है। तो आप जो भी मॉडल यहाँ पर पढ़ोगे, आपका मेन ऑब्जेक्ट रहेगा टोटल कॉस्ट शुड बी मिनिमाइज। मीन्स अगर टोटल एनुअल कॉस्ट आपकी है परचेज कॉस्ट प्लस ऑर्डरिंग कॉस्ट पर होल्डिंग कॉस्ट, तो ऐसा नहीं है कि ऑर्डरिंग कॉस्ट हम कम कर दें बहुत ज़्यादा, लेकिन आपको उसके कम करने के चक्कर वैसे समझिए आप, सिंपल सा जस्ट फॉर एग्जांपल, तो मान लो मेरे को किसी भी चीज़ की 1000 यूनिट मंगाना था, मान लो कोई भी एक्स प्रोडक्ट है जिसकी 1000 यूनिट मंगाना है, तो आपने क्या किया कि ऑर्डरिंग कॉस्ट कम की, तो आपने क्या किया इसको 10 बार में जब मंगा रहे थे, अब आपने उसको 2 बार में ही मंगा लिया, मतलब 500 यूनिट वंस टाइम 500 नेक्स्ट टाइम। अब इससे हुआ क्या, आपने चलो ये तो कम कर दिया ऑर्डरिंग कॉस्ट, या 2 बार ऑर्डर किया तो ऑर्डरिंग कॉस्ट ऑब्वियस सी बातें कम आएगी। जब आप 10 बार ऑर्डर करोगे तो 10 बार ट्रांसपोर्टेशन चार्ज लगेगा, 10 बार प्रोसेसिंग फीस लगेगी आपकी, 10 बार आप टेलीफोन करोगे, लेकिन जब 2 बार में मंगाओगे आप तो आपको थोड़ा सा खर्चा कम आएगा, ऑब्वियस सी बात है। लेकिन होगा क्या, अब जब 500 यूनिट मंगा ली आप एक साथ तो यूज करोगे नहीं, उसको यूज कैसे करोगे, धीमे धीमे यूज करते हो, इसलिए कर्व कैसा बनता है इस तरीके से, पहले आपकी क्यू क्वांटिटी आ गई, धीमे धीमे आप यूज करोगे ओवर द टाइम पीरियड टी। क्लियर है, तो इस तरीके से आप यूज करते हो आइटम को, दिस इज द साइकिल टाइम टी। तो नाउ अब होगा क्या, 500 यूनिट को रखने के लिए आपकी होल्डिंग कॉस्ट बढ़ जाएगी, समझिए आप। अब 500 यूनिट आपने जो मंगाई है एक साथ, उसको अगर आप रखते हो तो उसमें उससे एसोसिएटेड होल्डिंग कॉस्ट विल इंक्रीज। तो आपको करना क्या है फ्रेंड, क्वांटिटी आपको ऑर्डर एक बार में उतना करना है जिससे कि आपके दोनों कॉस्ट क्या रहे, बैलेंस हो जाए। ऐसा नहीं है एक कॉस्ट को कम करने के चक्कर आप दूसरी बढ़ा रहे हो, ओवरऑल कॉस्ट क्या है आपकी और ज़्यादा बढ़ गई। तो ये चीज़ हमको ध्यान क्या रखना है, एक चीज़ हमेशा याद रखोगे, टोटल कॉस्ट शुड बी मिनिमम। हमारा ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए, टोटल कॉस्ट शुड बी मिनिमम। क्लियर है, तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव बेसिक होता है कि टोटल कॉस्ट शुड बी मिनिमम इन EOQ मॉडल। तो EOQ मॉडल जो होता है उसमें देखा क्या गया कि ऑर्डरिंग जो कॉस्ट होती है होल्डिंग कॉस्ट के इक्वल होती है, उस समय आपकी सबसे मिनिमम कॉस्ट आती है। ऑर्डरिंग कॉस्ट जब आपकी होल्डिंग कॉस्ट के बराबर होती है तब आपको मिनिमम कॉस्ट मिलती है, सिंपल। तो ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या है, डी मान लो डिमांड एनुअली थी, आपने एक बार में जो क्वांटिटी ऑर्डर की दैट इज क्यू इन टू वट सी नॉट इज द कॉस्ट पर ऑर्डर। फ्रेंड चीजों को समझिए, यहाँ पे डी मतलब क्या है, एनुअल डिमांड। डी मतलब क्या है, एनुअल डिमांड, ठीक है। मैं एक बार बता रहा हूँ, इसके बाद जब न्यूमेरिकल करेंगे वहां पे मैं नहीं बताऊंगा ये सब। सो एनुअल डिमांड इज कैपिटल डी, क्यू मतलब क्वांटिटी एक बार में जो आपने ऑर्डर की है। इसे समझिए, फॉर एग्जाम्पल मान लो आपने 1200 कोई यूनिट थी जो आपको साल भर में एनुअली मंगाना है, तो आप एक बार में केवल 100 मंगाते हो, तो साल भर में आपने कितने ऑर्डर किए, 1200 डिवाइड बाई 100, दैट मीन्स 12 ऑर्डर आप करोगे in a year, so that will gives us with by this, so this will give you the number of order, so number of order can be determined like this, total annual demand, और एक बार में आप कितनी quantity को order कर रहे हो, that is Q, yes numerical भी होंगे, numerical भी करा रहा हूं मैं, ठीक है ना, तो into C naught, so this will ordering cost, holding cost क्या होगी, that is Q by 2 into CH, पहले मैं ये पढ़ा रहा हूं, इससे related numerical अब कराऊंगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप Q स्क्वायर क्या हो जाएगा, Q स्टार ले लो आप, दैट इज इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, वो क्वांटिटी जिस पर टोटल कॉस्ट मिनिमम आएगी, दैट इज इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, दिस विल बी 2DC नॉट YC, ठीक है ना।
तो दिस इज इट अबाउट ईओक्यू। इसका दूसरा मॉडल होता है क्वांटिटी डिस्काउंट, जिसपे आपको डिस्काउंट मिलता है, तो उसके रिलेटेड मैं न्यूमेरिकल कराऊंगा एक। इसके बाद होता है प्रोडक्शन मॉडल, इसके रिलेटेड भी न्यूमेरिकल देखेंगे, ठीक है। तो आज ये तीनों मॉडल हम कवर करेंगे विद द हेल्प ऑफ न्यूमेरिकल। तो प्रोडक्शन मॉडल में जो क्यू स्टार की वैल्यू आएगी दैट इज दिस, ये प्रोडक्शन रेट है, ये डिमांड रेट है, ठीक है ना। अब आ जाते हैं हम सीधा क्वेश्चन पे, नाउ फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एनुअल डिमांड ऑफ वाल्व पर ईयर, दिस इज द गेट 2020 क्वेश्चन, गेट 2020 क्वेश्चन। तो फ्रेंड हैव एनुअल डिमांड ऑफ वाल्व पर ईयर इन अ कंपनी इज 10,000 यूनिट, द करेंट ऑर्डर क्वांटिटी इज 400 वाल्व पर ऑर्डर। तो आपको एनुअल डिमांड दिया है, दैट इज एनुअल डिमांड, एनुअल डिमांड इज 10,000 यूनिट, ठीक। अब आप और आपको क्या दिया है, द करेंट ऑर्डर क्वांटिटी इज 400 वॉल्व, ठीक है ना, पर ऑर्डर, क्लियर है। होल्डिंग कॉस्ट विल बी सी एच, दैट इज रुपीज 24 पर ईयर। नाउ कम्स टू द नेक्स्ट, दैट इज ऑर्डरिंग कॉस्ट, दैट इज सी नॉट, दैट इज रुपीज 400 पर ऑर्डर, ठीक है। दिस इज द डाटा गिवन इन द प्रॉब्लम फ्रेंड। अब आपको ये बोला, देखिए क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए, इफ द करेंट ऑर्डर क्वांटिटी इज चेंज्ड टू इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, तो ये बताइए कितना सेविंग होगा टोटल कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री पर ईयर में। सिंपल आपको ये पूछा है, कितना आपको टोटल इन्वेंट्री जो कॉस्ट आ रही है उसमें पर ईयर में कितना सेव होगा। तो फ्रेंड टी आई सी केवल हम देखेंगे, तो टी आई सी विल बी व्हाट, दैट विल बी द ऑर्डरिंग कॉस्ट प्लस होल्डिंग कॉस्ट। सो वी नो दैट ऑर्डरिंग कॉस्ट इक्वल्स टू डी बाई क्यू इंटू सी नॉट प्लस क्यू बाई टू इंटू सी एच, सिंपल ना। अब यहाँ पे डिमांड आपको 10,000 दिया है, Q जो इनिशियली है वो 400 है, तो इनिशियल वाला Q ले लिया मैंने। देखिए आपको करना क्या है, देखो दो केस है, एक केस वन है, मैं पहले केस वन के लिए टी आई सी वन निकलवा रहा हूँ, जिसमें आपको जो क्वांटिटी गिवेन है क्वेश्चन में उसके अकॉर्डिंग मैं देख रहा हूँ पहले कि टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट क्या आएगा, क्लियर। फॉर्मूले में कोई दिक्कत हो, कंसेप्ट में कोई दिक्कत हो तो आप बता देना, मैं फिर से बता दूंगा, ठीक है। सी नॉट ये कितना है, दैट इज 400 प्लस क्यू बाई टू, दैट इज 400 बाई सी नॉट, सॉरी सी नॉट इक्वल टू रुपीज 400, सी नॉट की वैल्यू भी 400 दी है क्या, हाँ। नाउ क्यू बाई टू इंटू सी एच, दैट इज 24। तो कैलकुलेट इट एंड फाइंड आउट द आंसर, ये क्या होगा, टी आई सी वन कितना आया बता सकते हो आप, आई थिंक 1480 इन रुपीज। तो ये तो केस फर्स्ट हो गया ना। आपको ये बोल रहा है अब कि अगर हम इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी केवल मंगवाते हैं तो ये बताइए कितना सेव होगा। तो फ्रेंड केस सेकंड में अगर आप इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी की बात करो तो ई ओ क्यू पे आपका टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट क्या आती थी, शायद आपको फॉर्मूला याद हो, 2DC0CH। तो दिस इज द कॉस्ट व्हेन ई ओ क्यू विल ऑर्डर, टोटल इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी पे जो टी आई सी आता था वो आएगा 2DC0CH। आप ऐसे निकाल सकते हो, एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका ये है कि आप क्यू स्टार निकाल दो पहले, दूसरा तरीका क्या है, आप क्यू स्टार निकालिए पहले, उसके बाद फिर अगेन इसी फॉर्मूले में पिट करिए, दैट इज डी बाई क्यू स्टार इंटू सी नॉट प्लस क्यू स्टार बाई टू इंटू सी एच। तो क्यू स्टार कैसे निकलेगा, 2DC0CH। तो एक तरीका तो ये है, दूसरा आप डायरेक्टली यहां पुट करोगे तब भी आपको क्या मिलेगा, टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट एट ई ओ क्यू, एट ई ओ क्यू। तो इसका आंसर क्या होगा वो आप बताइए। क्या आपका, अच्छा सेविंग, गुड गुड मोहित, सेविंग इज राइट 943.59 राइट। तो यहाँ EOQ पे जो TIC आएगा दैट विल बी इक्वल्स टू व्हाट, ये आएगा लगभग आपका 13856 पॉइंट समथिंग, ठीक है ना, पर ईयर। इसको डिफरेंस कर लो, दैट इज व्हाट TIC 1 माइनस TIC EOQ, ठीक है ना, TIC 1 माइनस TIC EOQ। तो इसका डिफरेंस जो होगा वो आपको क्या दे देगा, सेविंग। तो लगभग जो आपका डिफरेंस आएगा वो 943 के आसपास आएगा, क्लियर।
annually per year. So this will be your answer. This will be your answer. Clear? किसी को इस टाइप में प्रॉब्लम हो तो बताइए. 13856 राइट राइट. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट इट. अ लोकल टायर डिस्ट्रीब्यूटर एक्सपेक्ट्स टू सेल अप्रॉक्सिमेटली 9600 स्टील बेल्टेड रेडियल टायर्स नेक्स्ट ईयर. एनुअल कैरिंग कॉस्ट इज ₹16 पर टायर. ऑर्डरिंग कॉस्ट इज ₹75. द इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी ऑफ द टायर. वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन. Tell me the answer. Economic order. This is also gate 2019 question. 2 marks. Bataiye. Simple question hai. So, annual demand in this case. Annual demand kitna hai? 9600 unit. Clear hai? Unit. Unit bhi likh diye. Tire. Matlab unit. Matlab yahan pe tire hai. Theek hai na? Now ordering cost. Ordering cost will be equals to ₹75 per order. Clear? And annual carrying cost is ₹16. That is CH ki value jo hai ₹16. ठीक है? Per tire per year. Clear? अब इसको EOQ model आपको पता है, you know very well. अंडर रूट ऑफ 2D सी नॉट बाई सी. देखिए मैं थ्योरी बस आपको इसलिए रिवाइज कराया था शुरुआत में जिससे कि आपके फॉर्मूले ब्रशअप हो जाए, आप फॉर्मूले थोड़ा सा याद कर लो, मेमोराइज कर लो कंसेप्ट. इसलिए मैंने शुरुआत में आपको फॉर्मूले बता दिए थे जिससे कि बार बार मेरे को नहीं बताना पड़े. क्लियर फ्रेंड? ठीक है, अगर आपको लगता है तब भी कोई फॉर्मूले में दिक्कत है तो आप बताइए, मैं फिर से बता सकता हूँ. तो दिस इज लगभग 300 टायर्स आएगा. दिस इज द इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी. This is the economic order. Right, Mohit, you are right. Now next question. The annual requirement of rebate at a shift manufacturing company is 2000 unit. The rebate are supplied in unit of 1 kg costing ₹25 each. If the cost ₹100 to place an order, annual cost of carrying 1 unit is 9% of the purchasing cost. ठीक है ना? And the cycle length of the order in days will be. बताइए आंसर. तो सबसे पहले देखो, क्यू तो निकाल दी दो आप. तो क्यू क्या है आपको पता है, यू नो वेरी वेल, 2D सी नॉट बाई सी. क्लियर है? 2D सी नॉट बाई सी एच. सो हेयर 2 इंटू डिमांड एनुअली दैट इज 2000 इंटू वाट, सी नॉट की वैल्यू 100 दिया, मैं डायरेक्टली सॉल्व कर रहा हूँ. सी एच क्या है? 9% ऑफ 9 by 100 कर दो आप सीधा, मल्टीप्लाइड बाई वट, यूनिट कॉस्ट. ये आपको सी एच की वैल्यू दी है. इट इज गिवन इन द प्रॉब्लम फ्रेंड. सो गिवन इन द प्रॉब्लम, सो क्यू विल बी इक्वल्स टू 471.632. नाउ नंबर ऑफ ऑर्डर विल बी कितना हो जाएगा? डी बाई क्यू स्टार. ठीक है, साइकिल लेंथ जो होता है टी इक्वल्स टू होता है 1/n*, दैट इज नंबर ऑफ ऑर्डर. ठीक है ना? ये हम बोले क्यू स्टार बाई डी. सो दिस इज द साइकिल लेंथ फॉर्मूला. तो क्यू स्टार, वी नो दैट क्यू स्टार इक्वल टू 471.632 अपॉन व्हाट? डी, दैट इज 2000 यूनिट इन अ ईयर. तो यहां जो आंसर आएगा वो किसमें आएगा? 0.2108 ईयर में आएगा. लेकिन आप ये बताइए किसमें पूछा है? इन डेज में पूछा है. तो डेज में जब आंसर पूछा है तो मल्टीप्लाइड बाई 365. तो 0.2108 मल्टीप्लाई बाई 365 इन डेज. डेज में कन्वर्ट हो गया. नाउ टेल मी द आंसर इन डेज. दैट इज 76. व्हाट? लगभग आएगा 9 days. सो दिस विल बी योर आंसर. 71. चेक इट. ठीक है, तो बाकी क्वेश्चन सिंपल है, कोई दिक्कत हो बताइए, नहीं तो आगे बढ़ते हैं. नाउ कम्स टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. मैन्युफैक्चरर हैज द फॉलोइंग डाटा रिगार्डिंग अ प्रोडक्ट. फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट इज ₹50,000. वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट इज ₹200. सेलिंग प्राइस पर यूनिट इज ₹300. प्रोडक्शन कॉस्ट इज 1500 यूनिट पर मंथ. इफ द प्रोडक्शन इज कैरीड आउट एट 80%, तो दिस इज द ब्रेक इवन पॉइंट क्वेश्चन. रेटेड क्वांटिटी, देन द मंथली प्रॉफिट इन रुपीज.
व्हाट डू यू मीन बाय ब्रेक इवन पॉइंट फ्रेंड? ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है? तो ब्रेक इवन पॉइंट के बारे में साधारण पढ़ा होगा, नो प्रॉफिट नो लॉस कंडीशन इज कॉल्ड एज नो प्रॉफिट नो लॉस कंडीशन. पॉइंट एट विच द फर्म इनकर नो प्रॉफिट नो लॉस कॉल्ड एज ब्रेक इवन पॉइंट. तो नो प्रॉफिट नो लॉस कंडीशन इज कॉल्ड एज व्हाट? ब्रेक इवन पॉइंट. तो आपको पता है टोटल जो कॉस्ट होती है, टोटल कॉस्ट इज इक्वल टू फिक्स्ड कॉस्ट प्लस वेरिएबल कॉस्ट प्लस प्रॉफिट. तो हेयर ये क्या है? फिक्स्ड कॉस्ट. ये क्या है फ्रेंड? वेरिएबल कॉस्ट, टोटल वेरिएबल कॉस्ट. पी क्या है इधर? प्रॉफिट है. हमको क्या पूछा है? प्रॉफिट पूछा है, मंथली प्रॉफिट. तो ठीक है, तो प्रॉफिट पी इक्वल्स टू क्या आ जाएगा? टोटल जो कॉस्ट है टी सी माइनस एफ माइनस वी. क्लियर, यही आएगा ना. तो इट विल बी द व्हाट? प्रॉफिट. सो प्रॉफिट आप यहां से निकाल सकते हो ना. लेकिन आपको एक चीज बोलिए कि जो यहां पे प्रोडक्शन की जो कैपेसिटी है, प्रोडक्शन कैरिड आउट एट 80%, मतलब मंथ 1500 यूनिट पर मंथ, ये तो कैपेसिटी हो गई. लेकिन एक्चुअल में हो कितना रहा है प्रोडक्शन? दैट इज 1500 इंटू 80 बाई दैट इज फ्रेंड लगभग 1200. सो 1200 यूनिट प्रोड्यूस कर पा रहे क्योंकि इफिशियंसी यहाँ गिवन है, दैट इज 80%. इफ 80% इफिशियंसी से काम करोगे आप तो आपको 1200 यूनिट प्रोड्यूस कर पाओगे. नाउ पर यूनिट जो वेरिएबल कॉस्ट है वो है 200. तो टोटल जो वेरिएबल कॉस्ट है वो क्या हो जाएगी? 200 इंटू व्हाट? 1200 यूनिट. यही तो होगा. इसी तरीके सेलिंग प्राइस पर यूनिट है 300. तो टोटल सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगी फ्रेंड? 300 इंटू व्हाट? क्लियर है ना. तो सेलिंग प्राइस मतलब टोटल, यहां पे जो है ना सेलिंग प्राइस है, टोटल कॉस्ट के क्या लिखोगे? सेलिंग प्राइस. क्लियर है. सो यहां पे ये जो टीसी वाला पार्ट है दैट इज सेलिंग प्राइस, है ना. सेलिंग प्राइस बेचने पे तो आपको जो मिलेगा ये सब. तो सेलिंग प्राइस बेसिकली इक्वल्स टू द फिक्स्ड कॉस्ट प्लस वेरिएबल कॉस्ट प्लस प्रॉफिट होता है इन केस ऑफ ब्रेक इवन पॉइंट. तो दिस इज सेलिंग प्राइस, दैट इज व्हाट? 300 यूनिट इनटू 1200 माइनस फिक्स्ड कॉस्ट कितना है? दैट इज 50,000. ये गिवन है डायरेक्टली तो मैंने लिख दिया. वेरिएबल कॉस्ट कितना है? 200 इंटू 1200. समझ में आया ये लाइन? यहां से समझ में आया तो इसको जब सॉल्व करो तो आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा. फाइनल आंसर होगा 70,000 रुपीज. तो प्रॉफिट विल बी दिस. क्लियर है. तो मैंने यहां पे ये इतना पार्ट है. ठीक, प्रॉब्लम किसी को? आगे बढ़े बताइए. जो टोटल कॉस्ट मतलब ये सेलिंग प्राइस एक तरीके से, है ना. किसी को प्रॉब्लम हो तो बताओ, नहीं आगे बढ़ते हैं. आगे बढ़े, एक बार मैं यहां पे और लिख देता हूं. देखिए, प्रॉफिट इक्वल्स टू सेलिंग प्राइस माइनस फिक्स्ड कॉस्ट माइनस वेरिएबल कॉस्ट. तो ये जो पार्ट है दैट इज 300 इंटू 1200 माइनस फिक्स्ड कॉस्ट 50,000 गिवेन है आपको, माइनस फिर आपको वेरिएबल कॉस्ट जो है वो आएगी. ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट तो आपको गिवेन है, टोटल 1200 यूनिट बन रही है, तो उस हिसाब से आपका ये आंसर आ जाएगा. ठीक है ना. तो यहां से आपका 70,000. गुड, ठीक है ना. क्लियर, सिंपल क्वेश्चन है ना. नेक्स्ट क्वेश्चन, अ मैन्युफैक्चरर कैन प्रोड्यूस 12,000 बियरिंग पर डे. एक दिन में इतनी बियरिंग है, ठीक है. द मैन्युफैक्चरर रिसीव्ड एन ऑर्डर ऑफ 8,000 बियरिंग पर डे. ठीक है, तो ये तो डिमांड हो गई. तो स्मॉल डी में क्या है? स्मॉल डी मतलब पर डे की डिमांड है, समझिए यहाँ पे. और जो कैपिटल डी मैं लूंगा वो क्या होती है? वो होगी एनुअल डिमांड. दोनों में डिफरेंस क्लियर रखना. एनुअल डिमांड की बात होगी तो मैं कैपिटल डी लूंगा, और ये जो है डिमांड रेट जब दिया जाएगा तो मैं स्मॉल डी लूंगा. दैट इज 8,000 बियरिंग पर डे. ठीक है ना, ये गिवन है आपको. प्रोडक्शन पी जो आपको दिया है 12,000 यूनिट जो बियरिंग है पर डे, है ना. ये क्या है? बियरिंग. यहां तक ठीक है. चलो, कॉस्ट ऑफ होल्डिंग ए बियरिंग एंड स्टॉक इज रुपीज 0.2 पर मंथ. तो आपको सी एच की वैल्यू दी है 0.0 वाट पर मंथ. ये पर मंथ में गिवेन है. अगर ईयरली आपको बोला जाए तो 0.20 इंटू मल्टीप्लाइड बाई 12, ये पर ईयर में कन्वर्ट हो गया. नाउ क्लियर है. नाउ कम्स टू द सेटअप कॉस्ट, दैट इज ऑर्डरिंग कॉस्ट और सेटअप कॉस्ट इज द सेम थिंग, दैट इज रुपीज 500 पर ऑर्डर. ये भी आपको क्वेश्चन में गिवेन है. और आपको ये बोला है जो एज्यूमिंग नंबर ऑफ वर्किंग डे, तो वर्किंग डे दोस्त आपको दिया हुआ है, वर्किंग डे इज इक्वल्स टू व्हाट? 300 यूनिट. क्लियर, 300 डेज. नाउ कम्स टू द फॉर्मूला, मैंने आपको पहले ही बताया फ्रिक्वेंसी ऑफ प्रोडक्शन क्या होता है. व्हाट इज द फ्रिक्वेंसी ऑफ प्रोडक्शन? दैट इज इक्वल्स टू 1 बाई एन स्टार.
ये क्या है, एन इज द नंबर ऑफ ऑर्डर, ठीक है, एन इज द नंबर ऑफ ऑर्डर, नंबर ऑफ ऑर्डर क्या होता है, डी बाई क्यू, तो ये क्या हो जाएगा, क्यू स्टार बाई डी। तो हमको क्यू स्टार चाहिए और एनुअल डिमांड चाहिए, इसके बाद आप अपना आंसर निकाल सकते हो, क्लियर है, ठीक। और आंसर आपको डेज में पूछा है, ये चीज याद रखना, जो आंसर पूछा है, देखिए आप आंसर जरूर देखिए, आंसर आपको कहां पे पूछा है, डेज में होगा या मंथ में होगा, यूनिट देखिए आप, डेज में होगा या मंथ में होगा। नाउ प्रॉब्लम को स्टार्ट करिए, व्हाट इज इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी इन केस ऑफ प्रोडक्शन मॉडल, जब प्रोडक्शन मॉडल बात होती है तो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी क्यू स्टार का फॉर्मूला क्या होता है, 2DC0/CH। देखिए लगभग ये सेम है, बस थोड़ा सा अंतर है, यहाँ पे आपका पी अपॉन पी माइनस डी, ये क्या है, प्रोडक्शन फैक्टर, ये आपका एक्स्ट्रा जुड़ जाता है प्रोडक्शन मॉडल में, तो पी प्रोडक्शन रेट है जो कि मैंने यहाँ पे दिखाया हुआ है, डी जो है डिमांड रेट है जो कि यहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है, ये एनुअल डिमांड है कैपिटल डी, पुट एवरीथिंग इन द इक्वेशन एंड फाउंड आउट द वैल्यू ऑफ क्यू स्टार, सो क्यू स्टार विल बी इक्वल्स टू 2 into एनुअल डिमांड पूछा है, तो डिमांड जो है आपकी पर डे कितनी है फ्रेंड, 8000 है, समझना ध्यान से, एनुअल कितनी हो जाएगी, मल्टीप्लाइड बाई 300, समझिए एक दिन में आपको 8000 यूनिट चाहिए डिमांड है, तो पूरा साल में दैट इज 300 डेज, ये आपको प्रॉब्लम में गिवन है, कितना होगा, मल्टीप्लाई 300 into सी नॉट कितना होगा, दैट इज 500, ये आपको गिवन है, अपॉन भाट सी एच दैट इज एनुअल, या एनुअल अगर डिमांड ले रहे हो तो नीचे भी आप जो कैरिंग कॉस्ट आती है उसको भी आप एनुअली लो, दैट इज 0.0 into 12। नाउ कम्स टू दिस फैक्टर दैट इज पी अपॉन पी माइनस डी, देखो इसमें आप कुछ भी यूनिट लो लेकिन ऊपर और नीचे दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, और आप ईयर करते हो यहाँ पे भी ईयर करोगे तो आप जो है वैसे ही लिख दोगे, तब भी कोई भी आंसर में फर्क नहीं पड़ेगा, दैट इज 12,000 अपॉन वाट 12,000 माइनस 8,000, सॉल्व इट फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ क्यू स्टार, सॉल्व इट फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ क्यू स्टार। यहाँ पर अगर आप सॉल्व करोगे तो क्यू स्टार की वैल्यू जो आने वाली है आपकी वो आएगी लगभग 54772.25, ठीक है ना, यूनिट। नाउ कम्स टू द फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी विल बी व्हाट क्यू स्टार बाई डी, जो कि मैंने यहाँ पे आपको बताई टी स्टार, तो टी स्टार की पूछ रहा है आपसे, टी स्टार विल बी क्यू स्टार बाई डी, तो मान लो फी 54772 पॉइंट समथिंग, तो ये हो गया, डी कितना है, डी मैं स्मॉल डी ले रहा हूँ क्योंकि डेज में आंसर निकालना है, तो स्मॉल डी ले रहा हूँ इसलिए क्योंकि डे में आंसर निकालना है, तो इसलिए मैंने 8000 से डिवाइड कर दिया, तो जो आंसर आएगा फ्रिक्वेंसी इन डेज आएगी, दैट विल बी 6.8 days, तो आपका क्या आंसर मैच कर रहा है, बिल्कुल आंसर मैच कर रहा है, दैट इज सी। फ्रेंड देखिए मैंने यहाँ पे डी क्यों लिया स्मॉल, क्योंकि डेज में आंसर पूछा है, ठीक है, डेज में आप कन्वर्ट, चलो एनुअली ले भी लेते हो आप, डेज में कन्वर्ट करोगे तो फिर से आंसर वही आ जाएगा आपका, तो डोंट वरी यार, आप कन्फ्यूजन हो रहा है तो आप एनुअली लेके यहाँ पे कैपिटल डी में फिर आप 300 से मल्टीप्लाई करके फिर आप एन उसको निकाल सकते हो आप अपने हिसाब से, क्लियर है, तो डेज में आंसर ही आया। अच्छा क्वेश्चन है, नाउ नेक्स्ट, एनुअल डिमांड फॉर विंडो फ्रेम्स इज ₹10,000, ईच फ्रेम कॉस्ट ₹200, ऑर्डरिंग कॉस्ट इज 300 पर ऑर्डर, इन्वेंट्री होल्डिंग कॉस्ट इज ₹40 पर फ्रेम पर ईयर, सप्लायर इज विलिंग टू ऑफर डिस्काउंट 2% इफ द ऑर्डर क्वांटिटी इज व्हाट 1000, तो जब आपको ऑर्डर क्वांटिटी सपोज 1000 दी है, ये बोल रहा है उस समय जो डिस्काउंट है कितना है, डिस्काउंट इज 2%। अब आपसे बोल रहा है कि ऑर्डर क्वांटिटी अगर 2000 लेते हो आप, सिंपल सी बात है, जैसे मॉल वॉल में आप शॉपिंग करते हो, एक शर्ट लोगे तो इतना डिस्काउंट, चार शर्ट लोगे तो अलग डिस्काउंट, ठीक है ना, तो इस तरीके से मान लो आप, तो डिस्काउंट ये 2000 लेते हो तो आप 4% डिस्काउंट है इस पे, पर यूनिट पे है, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है ना, ये आपको दिया फ्रेंड। अब आपसे ये पूछा है कि टोटल कॉस्ट इज टू बी मिनिमाइज्ड, द रिटेलर शुड, आपको देखिए आप क्या करना है, जब भी इस तरीके क्वेश्चन आएंगे इसको बोलते हैं क्वांटिटी डिस्काउंट मॉडल, ये किसका क्वेश्चन है, क्वांटिटी डिस्काउंट मॉडल का क्वेश्चन, इसका क्वेश्चन है क्वांटिटी डिस्काउंट मॉडल। फिर फ्रेंड यहाँ पर करना क्या है, पहले आपको पहले तो ईओक्यू पे आप कॉस्ट निकालो या टोटल कॉस्ट, सिंपल मैं समझा रहा हूँ, पहले सबसे पहले आप क्या करोगे, ईओक्यू पे टोटल कॉस्ट निकालोगे पहली चीज, ठीक है, दूसरा आप Q जो है 1000 पे
टोटल कॉस्ट निकालोगे विथ डिस्काउंट 2%। थर्ड केस आपका क्या बनेगा, थर्ड केस बनेगा आप 2000 क्वांटिटी पे टोटल कॉस्ट निकालोगे विद डिस्काउंट 4%। अब इसके बाद टोटल कॉस्ट जहां पे मिनिमम आएगी उसको आपको एक्सेप्ट करना। सपोज टोटल कॉस्ट मिनिमम आई कहां पे 4% डिस्काउंट एक्सेप्ट करने में, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, क्वांटिटी 2000 इज एक्सेप्टेबल और ये आपको मंगाना चाहिए। समझ में आया आंसर? देखिए सबसे पहले आप चीज को समझिए यहाँ पे कि जब भी इस तरीके क्वेश्चन आएंगे तो आपको करना क्या है कि सबसे पहले तो जो भी आपको क्वांटिटी पूछी ऑर्डर क्वांटिटी यहाँ पे 1000 और 2000 के बारे में बात कर रहा है, 1000 लेने पे 4% 2% डिस्काउंट है, 4% डिस्काउंट कब है जब आप 2000 यूनिट लेते हो, तो सबसे पहला काम आप क्या करना है कि इन दोनों पे तो आपको टोटल कॉस्ट निकालना ही है और साथ में ईओक्यू पे भी आप टोटल कॉस्ट निकालोगे। जिस पे भी टोटल कॉस्ट मिनिमम आएगी जिस पॉइंट पे भी, चाहे ईओक्यू हो सकता है वो या क्वांटिटी 1000 हो सकता है या क्वांटिटी 2000 हो सकता है, तो जिस पे मिनिमम टोटल कॉस्ट जाएगी वो आपका क्या हो जाता है, आंसर हो जाता है फाइनली। समझ में आया? तो उसके हिसाब से यहाँ पे आंसर देना है, ठीक है ना? मेरे ख्याल से क्लियर होगा ये, है ना? क्लियर होना चाहिए फ्रेंड, क्लियर है? चलो आप सॉल्व कर लो, इसको सॉल्व करिए, सॉल्व करके और बताइए इसको, सॉल्व करिए। आप समझ में आ गया तो धीमे धीमे सॉल्व करिए इसको। तो केस वन है ना, मैं आपके हिसाब से ले रहा हूं केस वन। तो केस वन मेरा क्या था, ईओक्यू पे पहले मैं देख लेता हूं क्या कॉस्ट आ रही है। तो केस वन इज ईओक्यू, तो ईओक्यू विल बी इक्वल्स टू व्हाट, अंडर रूट ऑफ 2D C0/C। क्लियर है? तो अंडर रूट ऑफ 2D, डिमांड कितना था 10,000। क्लियर है? इंटू सी नॉट, सी नॉट कितना है, आई थिंक 300 है, देख लेते हैं 10,000 ऑर्डरिंग कॉस्ट, ठीक है 300। एंड देखिए यहाँ लिख लेता हूँ मैं, सी जो है आपका है दैट इज 200, ठीक है, सी नॉट जो है आपका वो जाएगा आपका 300 पर ऑर्डर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ 2DC0 दैट इज फ्रेंड विल बी इक्वल्स टू 300 अपॉन CH दैट विल बी 40। यहाँ आप सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा 388 यूनिट। तो ये तो आपकी इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी होगी। इस पर टोटल कॉस्ट क्या होगा, सपोज दिस इज TC1, है ना, यहाँ पर टोटल कॉस्ट आएगा D इंटू सी प्लस, समझना ध्यान से समझना इसको, परचेजिंग कॉस्ट ऑर्डरिंग कॉस्ट दैट इज वाट, D/Q* इंटू सी नॉट प्लस Q*/2 इंटू सी है। तो पुट इन दिस, तो आंसर जब आपका आएगा दैट इज 2015492 रुपीज, तो दिस विल बी योर आंसर। तो डिमांड देखिए यहाँ पे वैल्यू रख दो आप, रखना हो तो मैंने डायरेक्ट आंसर लिख दिया, जैसे 10,000 ये हो गया, कॉस्ट पर यूनिट आपको गिवेन है दैट इज, यहाँ पे क्या गिवेन है, कॉस्ट पर यूनिट में 200 है हर फ्रेम की कॉस्ट, तो मैंने यहाँ पे 200 से मल्टीप्लाई कर दिया प्लस डिमांड जो है आपकी कितना है 10,000 है, Q* कितना है 388 है, इंटू कितना है ये C0 300 है फ्रेंड, इसी तरीके से 388 डिवाइड बाई 2 इंटू वाट 40। तो इस तरीके से जब सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा ये। नाउ कम्स टू द केस सेकंड, तो केस सेकंड क्या बोलता है, जब Q की वैल्यू कितना होगा 1000 लोगे उस समय जो आपकी जो यूनिट कॉस्ट है उस पर आपको कितना परसेंट डिस्काउंट है, उस पर आपको शायद 2% डिस्काउंट है, 2% डिस्काउंट के बाद जो आपकी कॉस्ट बनेगी 0.98C बनेगी ना, तो 0.98 2% का डिस्काउंट दे दो 0.98 इंटू 200 तो यही तो कॉस्ट हो जाएगी आपकी, क्लियर है ना, 2% के डिस्काउंट के बाद पर यूनिट कॉस्ट यही बचेगी ना। तो नाउ इन दिस केस जब आप टोटल कॉस्ट निकालोगे तो डी इंटू सी दैट इज 10,000 इंटू वाट, सी सी कितना हो जाएगा 200 इंटू 0.98 प्लस 500 इंटू 40 प्लस 10 इंटू 300। सॉल्व करके देखना इसको, जो आंसर आएगा दैट इज 1983000, क्लियर है, 3000 है प्लीज। इसी तरीके से आप, मैं थर्ड केस बता रहा हूँ यहीं पे, इसको सॉल्व करके आप देखोगे केस थ्री, एक केस टू हो गया, जब आप क्वांटिटी कितनी लेते हो 2000 और जो सी है वो आपको हो जाएगा 9.6 सी, तो यहाँ पे आप इस केस में जब आप टोटल कॉस्ट निकाल दो दैट इज सपोज TC3, ये TC2 था, तो यहाँ पे ये कॉस्ट जो आएगा फ्रेंड इन केस वन देयर विल बी एडिशन ऑफ डिमांड
ऑल्सो हाँ यस डी सी जुड़ेगा ना, डी इंटू सी जुड़ेगा, परचेजिंग कॉस्ट जुड़ेगा, बिल्कुल जुड़ेगा मोहित। सो टी सी थ्री जब आप सॉल्व करो तो आएगा 196150। ठीक है, तो आप मिनिमम किस में आया केस थ्री में, दैट इज क्यू 2000 और 4% डिस्काउंट इज एक्सेप्टेबल टू दी कस्टमर। ठीक है ना, समझिए यहाँ पे। अब यहाँ पे आंसर आप क्या लगाओगे कि एक्सेप्ट 4% डिस्काउंट, आंसर विल बी द एक्सेप्ट 4% डिस्काउंट। ठीक है ना, आंसर विल बी द एक्सेप्ट 4% डिस्काउंट, दिस विल बी योर आंसर। क्लियर है, समझ में आया कैसे आंसर आया ये? ठीक है, मेरे ख्याल से क्लियर होगा, बता दीजिए। अगर आपको नहीं क्लियर तो उसको दोबारा कर सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, नाउ कम्स टू दिस, मैक्सिमम लेवल ऑफ इन्वेंट्री ऑफ एन आइटम इज 100। ठीक है, क्यू इज 100, इट इज अचीव्ड विथ इनफाइनाइट रेप्लेनिशमेंट रेट। क्लियर है, द इन्वेंट्री बिकम्स जीरो ओवर 1.5 मंथ, हर डेढ़ महीने में इन्वेंट्री जीरो हो जाती है ड्यू टू कंजम्पशन एट ए यूनिफॉर्म रेट। दिस साइकिल कंटिन्यूज थ्रू आउट द ईयर, ये साइकिल पूरे साल चलती है। ऑर्डरिंग कॉस्ट दैट इज सी नॉट की वैल्यू जो है कितना है, रुपीज 100 पर ऑर्डर, रुपीज 100 पर ऑर्डर। इसके बाद फ्रेंड आपको इन्वेंट्री कैरिंग कॉस्ट दैट इज सी एच की वैल्यू गिवन है, दैट इज रुपीज 100 पर ईयर। ठीक है ना, इन्वेंट्री कैरिंग कॉस्ट एंड इन्वेंट्री कैरिंग कॉस्ट इज रुपीज 100 दिया है, थोड़ा सा कुछ गलती हो गई, 100 है यहाँ पे, दिस इज ये वाला लाइन नहीं है, दिस इज मिस्टेक। इन्वेंट्री कैरिंग कॉस्ट इज रुपीज 10 पर आइटम पर मंथ, दिस इज द करेक्ट, दिस इज द करेक्ट, इसको इरेज कर रहा हूँ। ठीक है ना, तो इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन मिसप्रिंट है, तो दिस इज इट, पर मंथ है, क्लियर है, दिस इज पर मंथ, ये सही है ना, ये जो है थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, दिस इज मिस। ठीक है ना, ये आपको दिया, ये दिस इज द क्वेश्चन है, तो गेट का क्वेश्चन है। नाउ अब आपको पूछा है टी आई सी बताइए टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट, क्योंकि आपको ये बोला है मटेरियल कॉस्ट को हटा दो, तो मटेरियल कॉस्ट को हटा दो मतलब परचेजिंग कॉस्ट वाला पार्ट उसको छोड़िए आप, इसका मतलब ये है। ठीक है फ्रेंड, ये क्वेश्चन बोला है परचेजिंग कॉस्ट वाला पार्ट छोड़िए, तो मैंने छोड़ दिया यहाँ पे। सो टी आई सी विल बी क्या हो जाएगा, ऑर्डरिंग कॉस्ट प्लस होल्डिंग कॉस्ट, समझना बात को। ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या होता है, डी बाई क्यू इंटू वाट सी नॉट प्लस क्यू बाई टू इंटू सी एच, यही होता है। अच्छा अब आप बताइए क्या आपको डी एनुअल डिमांड गिवेन है, नहीं फ्रेंड आपको क्यू गिवेन है। अब ये डी वाई क्यू टर्म क्या बताता है, डी यू वाई क्यू टर्म टेल्स अस अबाउट द व्हाट नंबर ऑफ ऑर्डर, ये बताता है नंबर ऑफ ऑर्डर। क्या नंबर ऑफ ऑर्डर पता करने के लिए कुछ डाटा गिवेन है हमारे पास यहाँ पे, बिल्कुल गिवेन है। आपको ये बोला जा रहा है सिंपल कि आपके जो 12 मंथ है उसमें से हर डेढ़ महीने बाद आप ऑर्डर करते हो, तो टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर कितने हो जाएंगे, तो दिस इज गिवन बाय दिस रिलेशन। तो यहां से आप ये ऑर्डर पता कर सकते हो, दैट विल बी 8 ऑर्डर। समझिए अगर साल भर में ऑर्डर होता है और ये बोला जा रहा है कि डेढ़ महीने में, हर डेढ़ महीने में ऑर्डर करना है, तो दैट विल बी, ठीक है, तो देन व्हाट विल बी द नंबर ऑफ ऑर्डर। तो फ्रेंड यहां से नंबर ऑफ ऑर्डर निकाल सकते हो ना, देखिए क्या लिखा है कि ओवर 1.5 मंथ आपकी जो इन्वेंट्री वो आपकी कंज्यूम है, मतलब ओवर 1.5 मंथ कंज्यूम हो गई, फिर से आपने भर दी, फिर कंज्यूम हो गई, फिर भर दी, फिर आपने भर दी, इस तरीके से आपका ये साइकिल बनेगा। दिस साइकिल बोलते हैं इनफाइनाइट रेप्लेसमेंट रेट। क्लियर है, तो यहाँ पे आपका अब देखिए 12 महीने में आप ऑर्डर करते हो, पूरे साल ऑर्डर करते हो, डेढ़ महीने में आप ऑर्डर करते हो, तो 12 महीने में कितने ऑर्डर कर लिए आपने, दैट इज 8 ऑर्डर। तो यहाँ से नंबर ऑफ ऑर्डर निकालने के लिए आपको ये हिंट गिवन है, मैंने यहाँ पे 8 लिख दिया। सी नॉट इज 100, इट इज गिवन इन द प्रॉब्लम। क्लियर है, सी नॉट इज 100, दिस इज व्हाट क्यू बाई टू, दैट इज 100 बाई टू। ठीक है ना, ये गिवन है। नाउ कम्स टू द सी एच, सी एच इज रुपीज 10 पर मंथ, इसको किसमें चेंज करोगे आप, दैट इज इन पर ईयर, किसमें चेंज करोगे, पर ईयर, तो इसलिए मल्टीप्लाइड बाई 12 कर दिया मैंने। ठीक है ना, तो यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाई 12 कर दिया, क्लियर, ये 10 है, है ना, मल्टीप्लाइड बाई 12 कर दिया, तो यहाँ पे टोटल जो आंसर आएगा 6800 रुपीज। ठीक है ना, दैट इज
D option is the correct. Now comes to the next. A company uses 2555 units of an item annually. So friend, यहाँ पर reorder level पूछा है आपको. So reorder point बताइए. To achieve optimum inventory, lead time जो है 8 days दिया. तो reorder level होता है lead time into what? Demand rate. Lead time into demand rate. किस point पे आपको फिर से order करना है? That is called reorder level. That is reorder level. और किस quantity पर आपको order करना है? समझिए. So reorder level होता है lead time. That is delivery lead time is 8 days given. डिमांड रेट मतलब एनुअली आपको डिमांड रेट दैट इज सपोज सम नथिंग इज गिवन देन टेक एनुअली 365 डे. ये पर डे 8 डे है, ये पर डे आ गया तो आप कैंसिल आउट करके आपको क्या जाएगा ऑर्डर्ड क्वांटिटी या रीऑर्डर लेवल मिल जाएगा आपको. तो 8 इंटू ये 7 हो गया दैट इज 56 यूनिट. तो रीऑर्डर लेवल इसका मतलब ये जब 56 यूनिट रह जाए तब आप ऑर्डर को फिर से प्लेस कर दो. फ्रेंड इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस ये है कि जब आपकी कितनी यूनिट रह जाए 56 यूनिट तब आप ऑर्डर को प्लेस कर दो क्योंकि लीड टाइम 8 डेज है, आपको 8 दिन लगेंगे. समझ रहे हो ना आप इसका मतलब ये है ऑर्डर को वापस लाने में. तो आप कितनी यूनिट पे आप रीऑर्डर लेवल आप प्लेस करोगे दोबारा से ऑर्डर को प्लेस करो दैट इज 56 यूनिट जब रिमेनिंग इन हैंड आपके रह जाएंगे तब आप ऑर्डर को प्लेस कर दीजिए. ठीक है, इसका मतलब ये है. नाउ कम्स टू द सेकंड पार्ट दैट इज कास्टिंग. नाउ कम्स टू द सेकंड पार्ट दैट इज कास्टिंग. तो अब हमें कास्टिंग देखो कास्टिंग में मैक्सिमम जो राइजर डिजाइन गेट डिजाइन और जो भी आपका बेसिक था वो सब मैंने इससे पहले वाले लेक्चर्स में कंप्लीट करा दिया है. सो नाउ आज हम क्लासिफिकेशन ऑफ कास्टिंग के बारे में थोड़ा सा जानेंगे. तो कास्टिंग को हम इस नाम से भी जानते हैं दैट इज कॉल्ड सॉलिडिफिकेशन प्रोसेस. तो कास्टिंग को किसी किसी बुक में सॉलिडिफिकेशन प्रोसेस नाम से भी बोला जाता है. तो कास्टिंग कैन बी डिवाइडेड इंटू 3 पार्ट दैट इज कास्टिंग ऑफ मेटल जो कि जनरली हम पढ़ते हैं. क्यों पढ़ते हैं कास्टिंग मेटल कास्टिंग? क्योंकि हम जनरली एज ए मैकेनिकल इंजीनियर वी डील्स विद द मेटल. तो मेटल आप यूज करते हो तो इसलिए आप मेटल कास्टिंग पढ़ते हो केवल. समझ में आ रहा है? सो एंड ग्लास वर्किंग भी होता है आपका इस कैटेगरी में. ठीक है ना, जिसमें ब्लो मोल्डिंग और ये सब आता है, क्लैंडरिंग ऑपरेशन. क्लैंडरिंग तो आपका इसमें भी आ जाएगा लेकिन ब्लो मोल्डिंग आपने पढ़ा होगा तो इस तरीके का ऑपरेशन इस पर आ जाता है. प्रोसेसिंग ऑफ पॉलीमर एंड प्लास्टिक. ठीक है, तो आप 3 तरीके से सॉलिडिफिकेशन प्रोसेस को क्लासीफाई कर सकते हो. तो कास्टिंग ऑफ मेटल बेसिकली हम पढ़ते हैं क्योंकि हमारे कास्टिंग ऑफ मेटल या मेटल की कास्टिंग हम करते हैं, जनरली मेटल के प्रोडक्ट बनाते हैं इसलिए. नाउ इसको अगर हम डिवाइड करें तो ये 2 तरीके से आप डिवाइड कर सकते हो. एक्सपेंडेबल फ्रेंड, बट एक्सपेंडेबल कास्टिंग मतलब ऑन द जब आप कास्टिंग आज जो प्रोडक्शन का है मैंने आपको पहले शुरुआत में बता दिया. मैंने देखिए टाइम टेबल आपको इसलिए मैं बता के चलता हूँ. देखिए मोहित टाइम टेबल मैं इसलिए आपको बोला था, नोट डाउन कर लो आप. आज जो होने वाला है आपका एक तो कास्टिंग डिफेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन मैं कराऊंगा और कास्टिंग जो टेक्निक्स है उससे थोड़े रिलेटेड क्वेश्चन कराऊंगा. क्लियर है? ठीक. तो एक्सपेंडेबल कास्टिंग वो कास्टिंग होती है जो आपके एक प्रोडक्ट के बाद ब्रेक करना पड़ता है इनको, समझिए. तो यहाँ पे एक्सपेंडेबल कास्टिंग में एग्जांपल आपको बताऊंगा. ठीक, यहाँ पर दूसरा होता है परमानेंट कास्टिंग. यहाँ पे फॉर ईच प्रोडक्ट फ्रेंड, हर प्रोडक्ट के लिए यू हैव टू मेक कास्टिंग या मोल्ड कैविटी. तो फॉर सेपरेट प्रोडक्ट हैव सेपरेट मोल्ड कैविटी एंड इट हैज टू बी एक्सपेंड, इट हैज टू बी क्या सेक्रीफाइस इन प्रोडक्ट मेकिंग, इन ईच प्रोडक्ट मेकिंग, इन केस ऑफ एक्सपेंडेबल. इन एक्सपेंडेबल कास्टिंग फॉर ईच प्रोडक्ट आपकी जो भी कास्टिंग मोल्ड रहेगी इट हैज टू बी सेक्रीफाइस. परमानेंट कास्टिंग में एक आपका जो मोल्ड है उसको नंबर ऑफ कास्टिंग के लिए आप यूज करते हो, दैट्स व्हाई कॉल्ड एज परमानेंट कास्टिंग. क्लियर है? तो 2 तरीके कास्टिंग हो गई. नाउ कम्स टू द क्वेश्चन डायरेक्टली. सो इसमें जो पहला है एक्सपेंडेबल दैट इज सेल मोल्डिंग. सो ये एक्सपेंडेबल का टाइप है. सेल मोल्डिंग इज कास्टिंग प्रोसेस इन विच मोल्ड इज थिन शेल ऑफ 9 mm थिक. ठीक है, दिस इज मेड अप ऑफ सैंड हेल्ड टुगेदर बाई थर्मोसेटिक रेजिन बाइंडर. थर्मोसेटिक रेजिन बाइंडर के थ्रू इसको सेट किया जाता है. ओके, आई विल शेयर मोहित, है ना. अ मैच प्लेट पैटर्न इज हीटेड. देखिए एक चीज याद रखना,
यहाँ पे जो प्लेट पैटर्न मेटल पैटर्न रहता है ना, तो मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट अंडरलाइन कर रहा हूँ जिससे कि आप उसको याद रख सको। हीटेड प्लेस्ड ओवर ए बॉक्स कंटेनिंग फाइन ड्राई सिल्का सैंड एंड थर्मो विथ थर्मोसेटिक रेजिन। तो फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड और एल्कोहल यूज होता है कहाँ पे? शेल मोल्डिंग में। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है इन पीआई सेक्शन और ये मैकेनिकल में आने के पूरे पूरे चांस है। शेल मोल्ड प्रोड्यूसेस बेटर सर्फेस फिनिश एंड क्लोज टॉल। ये रेड रेड वाले पॉइंट जरूर आप याद रखना, बाकी का आप रख सकते हो तो अच्छी बात है, ठीक है ना। तो ये तरीका क्या होता है, स्टेप वन में सबसे पहले पैटर्न को हीट करते हैं, डंप बॉक्स में शेंट लेते हैं विथ रेजिन बाइंडर, ठीक है, इसको आप टर्न कर देते हो। टर्न करने के बाद इसको बोलते हैं ड्वेल टाइम। कितने समय के लिए आप देखिए, ये हीटेड पैटर्न रहता है, जब ये शेंट इसके टच में आएगा तो बिकॉज ऑफ व्हाट हीट द रिएक्शन विल स्टार्ट एंड दिस फॉर्मेशन ऑफ अ थिन शेल विल स्टार्ट अलोंग दिस हीटेड पैटर्न। क्लियर है? सो डंप बॉक्स इज इन्वर्टेड सो दैट सैंड रेजिन मिक्सचर फॉल ऑन द हॉट पैटर्न कॉजिंग लेयर ऑफ मिक्सचर टू पार्शली क्योर ऑन द पैटर्न सरफेस टू फॉर्म ए हार्ड सेल। सो दिस इज इट। तो बॉक्स इज पोजिशन टू वेरियस स्टेज सो दैट लूज अनक्योर्ड पार्टिकल, अनक्योर्ड मतलब बचा हुआ, अगर आपकी डिजायर्ड थिकनेस मिल गई है उसके बाद आप इसको फिर से 180 घुमा दोगे और जो अनक्योर्ड जो सैंड है वो यहाँ पे आके जमा हो जाता है, दिख रहा है आपको। तो दिस इज वेरी वेरी सिंपल। शैंड शेल इज हीटेड इन ओवन फॉर सेवरल मिनट, इसके बाद ओवन में हीट करते हो सेवरल मिनट टू गेट स्ट्रेंथ। इसके बाद फाइनली आप जब सेल मिल जाती है उस सेल के अंदर क्या करोगे, आप जो भी प्रोडक्ट आपका फ्रेंड यहाँ पे मटेरियल को आप पोर करोगे लाइक दिस एंड बिकॉज ऑफ दिस इस तरीके कुछ प्रोडक्ट मिलेगा और आफ्टर दिस अ शेल हैज टू बी ब्रेक। तो एक सिंगल कास्टिंग के लिए आप एक बार शेल बनाते हो, ब्रेक हो जाती है। सो दिस इज कॉल्ड एक्सपेंडेबल टाइप ऑफ व्हाट कास्टिंग प्रोसेस। यहाँ पे हर एक प्रोडक्ट के लिए आपकी जो केविटी हैज टू बी सेक्रीफाइस। तो एक्सपेंसिव मेटल पैटर्न यूज होता है, ठीक है, कैन बी मैकेनाइज फॉर मास प्रोडक्शन और हाईली कॉम्प्लिकेटेड स्टेप कैन नॉट बी ऑब्टेन, ये चीज ध्यान रखना। दिस इज डिसएडवांटेज। एप्लीकेशन सिलेंडर एंड सिलेंडर हेड फॉर एयर कूल्ड आईसी इंजन। तो जनरली जो आपके ऑटोमोबाइल सेक्टर में जो पार्ट्स हैं कैमशाफ्ट सिलेंडर हेड कनेक्टिव रॉड ये सब बनाने के काम आता है। क्लियर है? नाउ कम्स टू द एडवांटेज। एडवांटेज बेटर सर्फेस फिनिश होती है, मशीनिंग ऑपरेशन वेरी लेस अमाउंट ऑफ सैंड नीडेड, लो ड्राफ्ट एंगल, परमेबिलिटी ऑफ द सेल इज हाई, ठीक है ना। गैस इवॉल्विंग कैपेसिटी ऑफ द मोल्ड इज कॉल्ड एज परमेबिलिटी, ये हाई होती है तो अच्छी बात है, डिफेक्ट कम मिलेंगे आपको। मशीनिंग ऑपरेशन आर रिड्यूस्ड बिकॉज ऑफ गुड सर्फेस फिनिश। क्लियर है? मैं आपको इंपॉर्टेंट बस पॉइंट बता रहा हूँ। वैक्यूम मोल्डिंग डेवलप्ड इन जापान इन 1973, इट यूजेस सैंड मोल्ड हेल्ड टुगेदर, क्लियर, बाय वैक्यूम प्रेशर रेदर देन अ केमिकल बाइंडर। वैक्यूम प्रेशर के कारण आप क्या करते हो, सैंड मोल्ड को हेल्ड करते हो। वैक्यूम इन दिस प्रोसेस रेफर्स टू मेक योर मोल्ड रेदर देन कास्टिंग ऑपरेशन। सो नो बाइंडर इज यूज, नो वाटर इज मिक्सड अप, मॉइस्चर रिलेटेड डिफेक्ट आर एब्सेंट। सो दिस इज द एडवांटेज ऑफ वैक्यूम मोल्डिंग। डिसएडवांटेज रिलेटिवली सो नॉट एप्लीकेबल टू मैकेनाइजेशन। तो आप ये एडवांटेज डिसएडवांटेज जरूर याद रखना, ये इसकी प्रोसेस है फ्रेंड। यहाँ आप क्या करते हो, ये दिख रहा है प्लास्टिक सीट, तो यहाँ पे जो होल है इसके थ्रू आप क्या करते हो, प्रेशर डेवलप करते हो। देखिए वैक्यूम, यहाँ पे पूरा एयर बाहर निकालते हो, वैक्यूम इज ड्रॉन, बिकॉज ऑफ दिस सीट विल स्टार्ट डिफॉर्मिंग ऑन दिस पैटर्न। तो इसके कारण आपको इस तरीके का सेव फाइनली मिलता है और फाइनली आपको इससे मिल जाएगा, प्रोसेस आप देख लेना। इन्वेस्टमेंट कास्टिंग और लॉस्ट वैक्स कास्टिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। वैक्स और मरकरी का पैटर्न यूज करते हो, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। वेरी फाइन ड्राई सिल्का सेंट, इथाइल सिलिकेट, एसिड एंड वाटर, तो ये आप यूज करते हो यहाँ पे सिलरी बाइंडर, ठीक है। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है हर एग्जाम में, तो आप इसको याद जरूर रखिए। वेरी फाइन ड्राई सिल्का सेंट, ठीक है ना, वेरी फाइन ड्राई सिल्का सेंट एंड एथिल सिलिकेट एसिड एंड वाटर। एडवांटेज क्या है, इन्वेस्टमेंट कास्टिंग प्रोड्यूसेस बेटर टॉलरेंसेज सरफेस फिनिश कवर टू शेल मोल्ड, ऑल्सो यूज फॉर इंडिकेटेड सेप कैपेबल ऑफ कास्टिंग ऑल मेटल्स। क्लियर है? वेरी लिटल, नो मशीनरी रिक्वायर्ड, नो पार्टिंग लाइन, गुड डायमेंशनल एक्यूरेसी। तो इस तरीके से होता है, देखिए पहले आप वैक्स का जो स्प्रू दिख रहा है, ये आपको जो दिख रहा है वैक्स का पैटर्न लेते हो, वैक्स के पैटर्न को आपने सिलरी में डिप किया जिससे कि इसपे शेल जो है थिन लेयर जम गई है ना। After that, heat it so that the wax will comes out. Wax बाहर आ गया और इस तरीके से आपको ये मिल गया, ठीक है ना, जो desired cavity थी। Finally, आपने metal को pour करके final shape मिल जाता है, clear? So, wax is initially injected in dye to make pattern. So, पहले dye के help से हम pattern बनाते हैं, pattern को जोड़ते हैं central sprue के along, clean करते हैं alcohol में, ठीक है, पैटर्न ट्री बनाते हैं, शेल इज हीटेड टू रिमूव द वैक्स, पोर द लिटल व्हेन द शेल इज हॉट, आफ्टर सॉलिडिफिकेशन टाइम शेल इज ब्रोकन टू गेट द फाइनल प्रोडक्ट।
ये लिमिटेशन टाइम कंज्यूमिंग हाई लेबर कॉस्ट हाई टूलिंग कॉस्ट नॉर्मली इट इज लिमिटेड बाय द साइज मास ऑफ द कास्टिंग क्लियर फ्रेंड दिस इज द लिमिटेशन हियर एक्सपेंडेबल में डायरेक्टली आप पोर कर देते हो मटेरियल सीधा देखिए एक्सपेंड प्रोसेस यूज ए पॉलिस्टरीन पैटर्न यहाँ पॉलिस्टरीन का पैटर्न रहता है एवोपरेट अपॉन कॉन्टैक्ट विद द मोल्टन मेटल आप डायरेक्टली क्या करते हो पैटर्न के ऊपर मोल्टन मेटल को पोर कर देते हो बिकॉज ऑफ द हाई टेम्परेचर पॉलिस्टरीन जो है इट विल एवोपरेट एंड द मोल्टन मेटल विल टेक द व्हाट स्पेस ऑफ द पैटर्न सो फॉर्म ए केविटी फॉर द कास्टिंग दिस प्रोसेस नॉन एज एवोपरेटिंग पैटर्न और लॉस्ट पैटर्न कास्टिंग अंडर द ट्रेड नेम फुल मोल्ड प्रोसेस क्लियर तो यहाँ देख सकते हो यहाँ पर डायरेक्टली इस तरीके से रहता है देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके से दिख रहा है आपने सीधा मोल्टन मेटल आपने डाल दिया सो इट विल क्विकली इवेपोरेट सो पॉलिस्टीन बर्न एंड गैस एस्केप और फाइनली जो ये शेप है इसमें आके आपका मोल्टन मेटल फिल हो जाता है दिस इज इट सिंपल होती है मिनिमम फिनिशिंग क्लीनिंग ऑपरेशन प्रोसेस कैन बी ऑटोमेटेड टूलिंग एंड पैटर्न मटेरियल इज एन एक्सपेंसिव एप्लीकेशन सिलेंडर हेड क्रैंकशाफ्ट ठीक है इसके लिए आप जनरली यूज करते हैं कास्टिंग डिफेक्ट देखिए ब्लो होल्स इज रिलेटिव देखिए पहले तो इंटरपमेंट ऑफ गैस के इस कारण तो ब्लो होल जनरली इंटरपमेंट ऑफ गैसेस के कारण है रिलेटिवली लार्ज कैविटी प्रोड्यूस बाई गैसेज विच डिस्प्लेस मोल्टन मेटल फ्रॉम द कॉन्वेक्स सर्फेस स्कार मतलब जैसे ब्लो होल लाइक दिस स्कार मतलब एक थिन लेयर ओवर द ब्लो होल्स कॉल्ड एज स्कार्स ठीक है स्कार्स कवर विद थिन लेयर नहीं इसको ब्लिस्टर बोलते हैं स्कार इज द शैलो ब्लो जनरली अकरिंग ऑन फ्लैट सर्फेस तो ब्लो जो है वो लार्ज कैविटी होती है जनरली समझना आप ब्लो जो होती है वो लार्ज कैविटी होती है इसका इज शैलो ब्लो जनरली अकरिंग ऑन द फ्लैट सर्फेस क्लियर ब्लिस्टर मतलब थिन लेयर ओवर द स्कार ठीक है ना दिस इज थिन लेयर गैस होल बिकॉज ऑफ एंट्रापमेंट ऑफ द गैसेस के कारण जो आपको डिफेक्ट मिलता है दैट इज गैस होल ठीक है अकरिंग व्हेन एक्सेस अमाउंट ऑफ गैसेज इज डिजॉल्व इन द लिक्विड मैटर इसके कारण आपका ये अपेयर होता है यहाँ पे देखिए ब्लो लाइक दिस स्कार इज लाइक दिस ब्लिस्टर इज लाइक दिस गैस होल ऐसा होता है पिन होल छोटे छोटे होल होते हैं बिकॉज ऑफ हाइड्रोजन ठीक है जब आपका H2O ब्रेक होता है हाइड्रोजन रिएक्शन तो हाइड्रोजन आइंस के कारण होता है पोरोसिटी यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन रहता है ड्रॉप मतलब इस तरीके का प्रोजेक्शन जब बन जाए तो उसको ड्रॉप बोलते हैं ड्रॉस मतलब जब इम्प्योरिटीज डिजॉल्व हो जाए मोल्टन मेटल तब आप ड्रॉस बोलते हो क्लियर इस तरीके सिलिका इम्प्योरिटीज हो सकती है ना नॉन मेटेलिक इंक्लूजन डर्ट इस तरीके का डिफेक्ट गेट प्रॉपर नहीं है तो इस तरीके का डिफेक्ट मिलेगा मिसरन मतलब आपका अनफुलफिल्ड सेक्शन रह जाता है ठीक है कोल्ड शट मतलब जब दो स्ट्रीम ऑफ हॉट मेटल डज नॉट फ्यूज प्रॉपरली क्लियर रेड टेल मतलब कंप्रेसिबिलिटी अच्छी नहीं होती मोल्ड की उसके कारण आपका जो हॉट मटेरियल विल कंप्रेस द लेयर और फाइनली इट विल गोज इन टू द मोल्ड इसके मतलब इस तरीके का उठाव ठीक है पेनिट्रेशन ये होता है समझ गए तो ये आप श्रिंकेज केविटी कोर शिफ्ट मोल्ड शिफ्ट इस डिफेक्ट है इंडिकेट वेरी स्मॉल होल्स पोरिटी मतलब यूनिफॉर्मली डिप्रेस थ्रू आउट द कास्टिंग इट अराइजेज व्हेन देयर इज अ डिक्रीज इन गैस सोलबिलिटी ड्यूरिंग द सॉलिडिफिकेशन पिन होल्स फ्रेंड देयर आर नथिंग बट टिनी ब्लो होल्स एंड अकर आइदर एट और जस्ट बिलो द कास्टिंग सर्फेस नॉर्मली दीज आर फाउंड इन लार्ज नंबर्स एंड आर ऑलमोस्ट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड इन द इंटायर कास्टिंग सर्फेस ठीक है ना कॉजेज द डिफेक्ट कॉज क्या है प्रोड्यूस ड्यू टू मेनली दीज रीजन इनसफिशियंट परमेबिलिटी आप प्रॉपर गैस इवॉल्व नहीं हो पा रही जिस इसको बोलते हैं इनसफिशियंट परमेबिलिटी एक्सेस मॉइस्चर है इसके कारण हाई पोरिंग टेम्परेचर कॉजेज डिसइंटीग्रेशन ऑफ वाटर फ्रेंड ये भी रीजन हो सकता है दिस इज द कॉजेज रेमेडीज इंप्रूव परमेबिलिटी अगर आप करते हो तो आपको गैस डिफेक्ट है उसमें थोड़ा सा कमी आएगी ऑप्टिमम पोरिंग टेम्परेचर रखिए ज़्यादा टेम्परेचर मत रखो जिससे कि वाटर भी डिसोसिएट होने लगे डिफेक्ट ड्यू टू मोल्ड मटेरियल एंड मोल्डिंग तो सेल कंक्लूजर ड्रॉस लाइटर इंप्योरिटीज अपेयर इन द कास्टिंग सर्फेस आर कॉल्ड ड्रॉस ये आपके क्या है स्लैग इंक्लूजन मतलब स्लैग और नॉन मेटेलिक पार्टिकल इंक्लूडेड इन द मोल्टन मेटल ड्यूरिंग कास्टिंग फ्रेंड दिस इज व्हाट डिफेक्ट ड्यू टू द मोल्डिंग मटेरियल एंड मोल्डिंग मेथड्स रन आउट इफ द मोल्टन मेटल इज लीक्ड इन टू द मोल्ड शेड फ्रॉम द मोल्ड कैविटी इज नोन एज रन आउट डिफेक्ट सो इट कैन बी अवॉइडेड बाई इंप्रूविंग द स्ट्रेंथ ठीक है एंड हार्डनेस ऑफ द मोल्ड सैंड बाई यूजिंग फेस सैंड पेनिट्रेशन इफ द मोल्ड सर्फेस इज टू शॉर्ट एंड पोरस द लिक्विड मेटल मे फ्लो बिटवीन द सैंड पार्टिकल अप टू द डिस्टेंस इन टू द मोल्ड दिस इज कॉल्ड पेनिट्रेशन रेड टेल पता ही है आपको ठीक है स्कैप ड्रॉप इरेगुलर शेप्ड प्रोजेक्शन ऑन द कोप सर्फेस ऑफ द कास्टिंग इज कॉल्ड एज ड्रॉप
सभी के डायग्राम मैंने आपको दिखा दिए हैं ऑलरेडी. सो डायग्राम से याद रखिए आप, मिसरन व्हेन द लिक्विड मेटल इज सॉलिडिफाइड बिफोर रीचिंग द एक्सट्रीम एंड ऑफ द मोल्ड इज कॉल्ड एज मिसरन. कोल्ड सर्ट जब आपके दो स्ट्रीम प्रॉपरली फ्यूज नहीं होती. एक हॉट टीयर बिकॉज ऑफ हाई टेम्परेचर रेजिडुअल स्ट्रेसेस. क्लियर है. कास्टिंग क्लीनिंग के कुछ तरीके होते हैं फ्रेंड. फेटलिंग इज द कास्टिंग क्लीनिंग मेथड. ठीक है, ये चीज याद रखिए, ज्यादा नहीं बता रहा इसमें. सैंड ब्लास्टिंग इज अ कास्टिंग क्लीनिंग मेथड. टम्बलिंग इज ऑल्सो कास्टिंग क्लीनिंग मेथड. ठीक है, तो कास्टिंग क्लीनिंग मेथड है. यहाँ पे कंप्रेस्ड एयर लेते हो आप, उसके हेल्प से आप क्लीन करते हो. ठीक है, टम्बलिंग में आप एक जो लिड रहती है, एक तरीके का अटेंसिल रहता है बैरल, उसमें बंद कर देते हो पार्ट्स को जिसको क्लीन करना है और उसको घुमाते हो टम्बलिंग में. शॉर्ट ब्लास्टिंग भी मैकेनिकल इम्पैक्ट बोलते हैं. तो प्रेशर की जगह आप क्या करते हो, बॉल्स लेते हो, है ना, स्टील शॉर्ट्स, उसका यूज करते हो टू क्लीन द कास्टिंग. इंस्पेक्शन होता है कि कास्टिंग आपकी सही बनी या नहीं बनी. तो दो तरीके के इंस्पेक्शन होते हैं. एक तो होता है नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग, दैट इज NDT. NDT मतलब नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग. एक होता है डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग. तो NDT है विजुअल इंस्पेक्शन, देख के बता दिया आपने सरफेस पे क्रैक है, रफ सरफेस है, मोल्ड शिप, कोर शिप. प्रेशर टेस्टिंग, लीक डिटेक्शन आपने कर लिया प्रेशर के हेल्प से. मैग्नेटिक पार्टिकल इंस्पेक्शन टेस्टिंग के हेल्प से आपने देख लिया स्मॉल वॉइड और क्रैक्स एट और जस्ट बिलो द सर्फेसेस. ड्राई पेनिट्रेंट टेस्ट होता है डिटेक्शन ऑफ इनविजिबल सर्फेस. अल्ट्रासोनिक टेस्ट होता है, रेडियोग्राफिक इंस्पेक्शन होता है. दिस इज द NDT टेक्निक्स. नाउ फ्रेंड कम्स टू द क्वेश्चन. द फ्लूडिटी ऑफ मोल्डर मेटल ऑफ कास्ट अलॉय विदाउट एनी एडिशन ऑफ फ्लक्सेस इंक्रीजेज विद इंक्रीजिंग व्हाट. फ्रेंड जितना ज्यादा हाई टेम्परेचर रहेगा उतना ज्यादा आपकी फ्लूडिटी होगी, समझिए आप, और उतना आसानी से फ्लो होगा और आसानी से क्या होगा, इंट्रिकेटेड सेक्शंस में भी जाके फिल हो जाएगा. तो फ्रेंड हेयर द आंसर विल बी डिग्री ऑफ सुपर हीट शुड बी हाई. तो डिग्री ऑफ सुपर हीट बढ़ाओगे तो हाई टेम्परेचर होगा. हाई टेम्परेचर होने से आपको क्या होगा, फ्लूडिटी बढ़ेगी. फ्लूडिटी बढ़ेगी तो आपको कास्टिंग प्रॉपर मिलेगी. ठीक है ना. ये क्या डिफेक्ट ऑफ कॉज, क्लियर है. ठीक है, मैंने जस्ट अभी बताया. तो ब्लो होल बताइए, ब्लो होल क्यों होता है बता सकते हो. अभी बताया जस्ट पुअर परमेबिलिटी. अगर आपकी परमेबिलिटी अच्छी नहीं है तो गैस विल एंट्रैप इनटू द कास्टिंग. पुअर परमेबिलिटी कार्ड आपको मिलता है ब्लो होल. मिश्रण क्यों मिलता है बताओ, जस्ट अभी बताया. मिश्रण क्यों, इनसफिशियंट फ्लूडिटी, है ना, बताया था अभी, इनसफिशियंट फ्लूडिटी. ठीक है, हॉट टीयर्स क्यों मिलते हैं फ्रेंड, पुअर कोलैप्सिबिलिटी. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन वास. वास क्यों है, मोल्ड इरोजन के कारण. दिस इज द आंसर है, मिला लो आप जो भी होगा वो आंसर होगा. सैंड कास्टिंग या स्टील रेक्टेंगुलर प्लेट विथ डायमेंशन 80 mm इंटू 120 mm इंटू 20 mm सिलेंड्रिकल राइजर हैज टू बी डिजाइन. द हाइट ऑफ द राइजर इज इक्वल्स टू इट्स डायमीटर. द टोटल सॉलिडिफिकेशन टाइम फॉर कास्टिंग इज 2 मिनट. इन चोब्रिनोव्स लॉस फॉर एस्टिमेशन ऑफ टोटल सॉलिडिफिकेशन टाइम एक्सपोनेंट इज टू टेकन अप एज 2. फॉर सॉलिडिफिकेशन टाइम 3 मिनट इन द राइजर द डायमीटर ऑफ द राइजर विल बी. ये आपको पूछा. तो फ्रेंड ये क्वेश्चन सिंपल है वैसे तो. तो टी एस कास्टिंग जो आपको दिया है, पहले दिया 2 मिनट, ठीक है ना, बाद में आपको ये क्या है, टोटल सॉलिड टाइम फॉर कास्टिंग इज 2 मिनट. सॉलिड टाइम द एक्सपोनेंट इज टू बी टेकन एज 2. सॉलिडिफिकेशन टाइम ऑफ 3 मिनट इन द राइजर. राइजर में पूछा है, राइजर में है टी एस राइजर विल बी इक्वल्स टू बाय 3 मिनट. ये गिवन है, ठीक, ये गिवन है आपको, क्लियर है. सो टी एस कास्टिंग विल बी इक्वल्स टू के इंटू वी वाई ए का होल स्क्वायर. ठीक है, तो 2 इंटू के 80 इंटू 120 इंटू 820 फ्रेंड. सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, 80 इंटू 120 प्लस 80 इंटू 20 प्लस, ठीक है ना, 120 इंटू 20. इसको आप सॉल्व करिए, के की वैल्यू निकाल दो. के की वैल्यू आएगी लगभग 0.401 समथिंग. नाउ दिस के कॉन्स्टेंट विल द सेम. सो टी एस राइजर विल बी इक्वल्स टू वाट, के इंटू वी वाई ए का होल स्क्वायर. ठीक, के की वैल्यू तो यहाँ से पुट अप कर दिया आपने. और फाइनली अगर मैं इसको देखो, ये टू टी एस ये राइजर भी गिवेन है, दैट इज विल बी वाट, 3 मिनट्स. के की वैल्यू पुट कर दो पॉइंट, तो वी वाई ए का होल स्क्वायर. वी वाई ए का होल स्क्वायर विल बी इक्वल्स टू वाट, 8.64 फ्रेंड हो जाएगा. यहाँ पे पुट अप करिए, तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप,
π/4 ये राइजर का डायमेंशन है, ठीक है, वॉल्यूम हो गया, सरफेस एरिया क्या होगा, राइजर का सिलेंड्रिकल है तो दिस इज इक्वल टू सरफेस एरिया, दिस इज इक्वल टू 8.64, बट डी इक्वल्स टू एच इज गिवन इन द प्रॉब्लम, डी इक्वल्स टू एच दिया है, यहाँ पे डी बाई 6 इक्वल्स टू हो जाएगा दिस, तो डी विल बी इक्वल्स टू व्हाट 51.84. दिस विल बी योर फाइनल आंसर. सिंपल क्वेश्चन है, देखो इस तरह क्वेश्चन कल हमने करे थे, तो आज मैं उन क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस करूँगा जिस तरह क्वेश्चन हमने किए नहीं है अभी तक. नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इस तरीके से दिया हुआ है कि ये आपका बोरिंग बेसिन है, ये सपोज स्प्रू है, ठीक है, 2 पॉइंट ये है, 1 पॉइंट ये है, 3 पॉइंट ये है, क्लियर. सपोज दिस इज एच सी एंड दिस इज एच एस, टोटल जो है आपका वो क्या हो जाएगा, सपोज दिस इज एच टी, ठीक है ना, तो एच एस की वैल्यू जो है आपको गिवन है दैट इज 200 mm, ये गिवन है प्रॉब्लम में. एच टू जो है एच टू नहीं, टू आपको गिवन है, दैट इज वी टू बोल सकते हो आप, तो वी टू जो गिवन है फ्रेंड दैट इज 0.5 meter per second, ये गिवन है, देखिए क्वेश्चन में गिवन है 0.5. स्प्रू का जो एंट्री है उस पर जो वेलोसिटी इट इज गिवन टू यू, क्लियर. और जी की वैल्यू 9.8, ये भी क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन में गिवन है. नाउ कम्स टू द प्रॉब्लम, दैट इज आपको पूछा क्या है, यू थ्री आपको पूछा है कि इस एंड पे वेलोसिटी क्या होगी. तो अब आप इसके लिए वेलोसिटी अगर आपको U3 निकालना है तो U3 क्या होगा, 2GHT बोल सकता हूँ क्या, HT आपको पता है फ्रेंड, नो, HT इक्वल टू क्या है, HC प्लस HS टोटल हाइट. अब यहाँ पे HS तो पता है, अब क्या निकालना है आपको, HC, क्या HC निकाल सकते हो, बिल्कुल निकाल सकते हो, क्योंकि आपको क्या गिवन है, U2 गिवन है, दैट इज U2 या V2 बोल दो आप, ठीक है, V2 V3, ठीक है, तो V2 गिवन है, तो ये क्या होगा, 2G वाट HC, देखिए ना यहाँ से 2GHC, तो ये आपका वेलोसिटी पता है 0.2, दैट इज विल बी 0.5 अंडर रूट ऑफ 2 इंटू 9.8 इंटू एच सी. एच सी यहाँ से आप निकाल दो, एच सी जब आप कैलकुलेट करोगे तो आएगा लगभग 0.0127 mm. नाउ कम्स टू द एच टी, एच टी क्या हो जाएगा, दैट विल बी एच एस प्लस एच सी. एच एस क्या है, 0.2, मैंने इसको मीटर में कन्वर्ट कर लिया, कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे इसको कैलकुलेट करोगे तो 0.2127 लगभग मीटर. तो U जो V3 है वो क्या हो जाएगा, अंडर रूट ऑफ 2GHT, तो यहाँ पुट कर दो और आंसर बता दो, 29.81 इंटू 0.2127, इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा 2.043 meter per second, दिस विल बी योर आंसर. अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है, यहाँ पर जाएगा 2 meter per second. नॉक ऑप्शन, रेशियो ऑफ सॉलिडिफिकेशन टाइम ऑफ सिलेंड्रिकल कास्टिंग, हाइट इक्वल्स टू रेडियस ऑफ दैट ऑफ क्यूबिक कास्टिंग ऑफ साइड 2 times द हाइट ऑफ सिलेंड्रिकल कास्टिंग इज, ये बताना है आपको, ठीक है ना, तो वी नो दैट, ठीक है, तो आपको बताना है फॉर सिंपल ऐसे समझिए, टी सिलेंड्रिकल है ना, तो दिस इक्वल्स टू K इंटू वी वाई ए का होल स्क्वायर, कॉन्स्टेंट सॉलिडिफिकेशन फैक्टर. सो K वॉल्यूम क्या हो गया सिलेंड्रिकल, दैट इज पाई आर स्क्वायर एच अपॉन वाट, 2πr² + 2πrh, क्लियर है, इसका होल स्क्वायर, ठीक, बट ये गिवेन है h इक्वल्स टू r, इट इज गिवेन इन द प्रॉब्लम, इट इज गिवेन इन द प्रॉब्लम, तो h इक्वल टू r डालिए इसमें, तो इट इज गिवेन इन द प्रॉब्लम, ठीक है, तो टी सिलेंडर जो है वो हो जाएगा के आर स्क्वायर वाई 16, सिंपल. नाउ टी क्यूब जो है आपका विल बी के इंटू वी वाई ए का होल स्क्वायर, ठीक है ना, सो के इंटू ए क्यू अपॉन 6a² इसकी पावर, यहाँ से कैंसिल आउट होगा, ये क्या बनेगा, ये आपको गिवन है a = 2h = r, ये भी गिवन है फ्रेंड आपको, ये सिंपल है, ये तो खैर टी क्यूब जो है आपका ये बनेगा 4r² / 36. नाउ टी सिलेंडर अपॉन टी क्यूब विल बी इक्वल्स टू 9y 16, दैट इक्वल्स टू
9/16 है ना, यहाँ पर लिख लो आप 9/16 विल बी द आंसर। फर्दर आप सॉल्व कर लेना इसको। फुल मोल्डिंग देखा भी देखा, पैटर्न इज मेड अप ऑफ व्हाट, एक्सपेंडेबल पॉलीस्टीरीन ठीक अभी देखा है, केविटी लेस कास्टिंग, फुल मोल्ड कास्टिंग मैंने आपको पूरा भी बताया। सिलेंड्रिकल ब्लाइंड राइजर विद डायमीटर डी एंड एच इज प्लेस्ड विद टॉप ऑफ द मोल्ड केविटी, इफ द राइजर इज ऑफ कॉन्स्टेंट वॉल्यूम देन द रेट ऑफ सॉलिडिफिकेशन इन द राइजर इज द लीस्ट व्हेन द रेशियो एच बाई डी, तो लीस्ट पूछा है तो वी क्या है पाई डी एच प्लस पाई बाई फोर इंटू डी ठीक है ना, ये हो गया सरफेस एरिया, सरफेस एरिया वॉल्यूम यहाँ पे आ जाएगा पाई बाई फोर डी स्क्वायर इंटू ठीक। तो एरिया के लिए हम बात करें तो इसको रिप्लेस कर दो ठीक, इसको हाइट को हटा दो, तो हाइट को रिप्लेस करोगे तो क्या बनेगा फोर वी वाई टी प्लस पाई टी स्क्वायर बाई फोर, मैंने हाइट को रिप्लेस कर दिया वॉल्यूम के टर्म में, तो आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा सरफेस एरिया। क्योंकि आपको मैंने ऐसा किया क्यों, क्योंकि आपको ये पूछा है रेट ऑफ सॉलिडिफिकेशन राइजर इज लीस्ट है ना, व्हेन द रेशियो एच बाई डी इज दिस, वॉल्यूम इज कॉन्स्टेंट फ्रेंड, वॉल्यूम को कॉन्स्टेंट बोला इसलिए वॉल्यूम के टर्म में मैंने एच को हटा दिया, डी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करूंगा तो आंसर मिल जाएगा, क्लियर है। तो फॉर एरिया टू बी मिनिमम डेल ए बाई डेल डी विल बी इक्वल टू जीरो, डिफरेंशिएट कर दो तो माइनस फोर वी बाई डी स्क्वायर पाई डी बाई टू विल बी जीरो। नाउ यहाँ से आंसर क्या आ जाएगा डेल क्यू इक्वल्स टू एट वी बाई फाइव, एट इंटू फाइव बाई फोर डी स्क्वायर इंटू एच, क्लियर है। अपॉन ये क्या है वहाँ पाई, ये तो हो गई पाई, पाई विल कैंसिल आउट डी और ए स्क्वायर और एच, तो डी यहाँ से हट जाएगा, तो डी और एच में रिलेशन मिल जाएगा, सो डी और एच बाई डी फाइनली आप कितना मिलेगा हाफ, तो दिस विल बी हाफ ठीक है, दिस विल बी हाफ। तो हॉट टेयरिंग इन ए मेटल कॉस्टिंग इज ड्यू टू व्हाट, हाई मेल्टिंग पॉइंट, ये अभी जस्ट डिस्कस किया है, इसको नहीं करेंगे। टू स्ट्रीम ऑफ लिक्विड मेटल विच आर नॉट हाई इनफ टू फ्यूज प्रॉपरली रिजल्टिंग इन टू कास्टिंग डिफेक्ट इज नोन एज व्हाट, कोल्ड शट, इसको भी डिस्कस किया है अभी। एक्सपेंडेबल पैटर्न इज यूज इन व्हाट, इसमें होता है इन्वेस्टमेंट कास्टिंग। तो फ्रेंड ये सब मैंने थ्योरी डिस्कस कर ली थी ऑलरेडी जब आपका चालू किए थे क्वेश्चन लगवाना मैंने, तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू फॉर लिसनिंग मी, यू कैन फॉलो मी ऑन दिस लिंक for the more update. Thank you very much.